शराब पीना सेहत लिए हानिकारक है। कंजप्शन ऑफ एल्कोहल इज इंजीरियस टू हेल्थ। ਪ੍ਰਭਾ ਹੁਣ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਓਏ, ਆਪਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਵੀ ਟ੍ਰੇਨ ਨਾ ਲਗਾ ਦੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਆ ਲੈ, ਭਾਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਦੇਖੀ ਤੂੰ ਸ਼ੂਕਦਾ ਜਾਊ। ਅੱਛਾ, ਚੱਕ ਤੇ ਫਿਰ ਪਿੱਟੇ। हेलो गाइस, 92.7 बिग एफएम ते तुसी सुन रहे हो बिग मॉर्निंग बीट्स अपने आरजे फतेह दे नाल। दोस्तों, निक्कियां निक्कियां खुशियां नाल जिंदगी खुशनुमा होंदी है। अक्सर असी किसी वड्डी खुशी दी उड़ीक दे विच छोटियां छोटियां खुशियां नूं इग्नोर कर दिंदे आ। खुशी एक एहसास है। आओ दोस्तों, मैं तुहाडे नाल एक कहानी शेयर करदा। किसी ट्रैवल एजेंट का ड्राइवर अपने काम नूं लैके बहुत मेहनती ते बहुत ईमानदार सी। उसका मालिक भी उसकी ड्यूटी तो बहुत खुश सी। उन्हें कदे दसे बिना अपने मालिक नूं काम तो छुट्टी नहीं सी कीती। पर अचानक एक दिन बिना दसे उन्हें अपने काम तो छुट्टी कर ली। मालिक नूं लग्या कि शायद वो अपनी सैलरी वधाउणी चाहुंदा है। अगले दिन जदों वो काम ते आया ਤਾਂ ਮਾਲਕ ਨੇ ਉਸਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤਨਖਾਹ 500 ਰੁਪਇਆ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਸਮਾਂ ਆਪਣੀ ਰਫ਼ਤਾਰ ਚੱਲਦਾ ਗਿਆ, ਡਰਾਈਵਰ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਕਰਦਾ ਗਿਆ। ਪਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਫਿਰ ਅਚਾਨਕ ਉਸਨੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਦੁਬਾਰਾ ਛੁੱਟੀ ਕਰ ਲਈ। ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਗੁੱਸਾ ਆਇਆ। ਜਦੋਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਘਰੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੈਲਰੀ 'ਚੋਂ 500 ਰੁਪਇਆ ਘਟਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪਰ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਰਿਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਉਸ ਦੇ ਇਸ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਮਾਲਕ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੈਲਰੀ 500 ਰੁਪਇਆ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਘਟਾ ਦਿੱਤੀ, ਤੂੰ ਫਿਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਬੋਲਿਆ, ਕਿਉਂ? ਡਰਾਈਵਰ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਸਰ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਛੁੱਟੀ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਘਰੇ ਬੱਚਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਬੱਚਾ ਆਪਣੀ ਕਿਸਮਤ ਦਾ ਨਾਲ ਲਿਖਾ ਕੇ ਲਿਆਇਆ ਹੈ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੂਸਰੀ ਵਾਰ ਛੁੱਟੀ ਕੀਤੀ, ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਨਾਲ ਲੈ ਗਈ। ਇਸੇ ਦਾ ਨਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਹਰ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੁਸ਼। ਮਜ਼ਾ ਆ ਗਿਆ ਬਾਈ। ਜਦੋਂ ਹੱਸਣ ਦਾ ਦਿਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਖੁੱਲ ਕੇ ਹੱਸੋ। ਸੋ ਹੱਸਦਿਆਂ ਹੱਸਦਿਆਂ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਇੱਕ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਗੀਤ। ਰਿਸ਼ਤਾ ਆਉਂਦਾ ਰੱਖਾਂ ਜਾਂ ਮੋੜਾਂ ਵੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਯਾਰੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੱਸ ਤੋੜਾਂ ਵੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਲੱਗੀ ਯਾਰੀ ਕਿੱਦਾਂ ਦੱਸ ਤੋੜਾਂ ਵੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੰਮੀ ਜੀ ਨੇ, ਫਿਰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਡੈਡੀ ਜੀ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਲੈਤਾ ਵੇ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ, ਅੱਜ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਚ ਫੋਟੋ ਧਰਤੀ ਮੈਂ ਮੂਰੇ ਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਵੱਡੀ ਭਾਬੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਘੂਰੇ ਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਵੱਡੀ ਭਾਬੀ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਘੂਰੇ ਵੇ। ਜਦ ਦੇਖੀ ਸੀ ਵੱਡੇ ਬਾਈ ਨੇ, ਜਦ ਦੇਖੀ ਸੀ ਵੱਡੇ ਬਾਈ ਨੇ, ਫਿਰ ਫੈਲ ਗਿਆ ਰਹਿਤਾ ਵੇ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ, ਅੱਜ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਵੇ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ।
ਸਿਆਗੀ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚੱਲਾਂ ਵੇ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸੰਗ ਸਿਆਗੀ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਚੱਲਾਂ ਵੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਲੱਗਦੇ ਸਾਰੇ ਜਾਣੇ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਲੱਗਦੇ ਲੱਗਦਾ ਜੁੜਜੂ ਨੈਤਾ ਵੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ ਅੱਜ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਵੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ ਅੱਜ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਵੇ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਾਂ ਕੀ ਸਰ ਸੈਲਰੀ ਜੀ ਸੈਲਰੀ ਸੌਦਾ ਤੇ ਕੋਈ ਨਿਕਲਦਾ ਨੀ ਪਿਆ ਵਿਹਲੇ ਬੈਠੇ ਮੱਗੀਆਂ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉੱਤੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ GST ਲਾਤੀ ਸੌਦਾ ਕੋਈ ਨਿਕਲਦਾ ਨੀ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮੱਖੀਆਂ ਮਾਰਦੇ GST ਲਾਤਾ ਉਹ ਸੌਦਾ ਨਿਕਲਦਾ ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦਾ ਓਏ ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਇਹ ਸੌਦਾ ਤਾਂ ਮੀਤ ਤੋਂ ਨਿਕਲਦਾ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖੋ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਸਰ ਰੋਜ਼ ਤਾਂ ਵੇਖੀਦਾ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜੀ ਓਏ ਉਹਦੇ ਵੱਲ ਵੇਖੋ ਨਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਕੰਮ ਸਿੱਖੋ ਸਰ ਉਹ ਕੁੜੀ ਹੈ ਜੀ ਏਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਾਂ ਨਾ ਫਿਰ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਚੇਂਜ ਕਰਦੇ ਆ ਯਾ ਤੁਹਾਡਾ ਜੈਂਡਰ ਜੈਂਡਰ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਏਦਾਂ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਦੋਨੇ ਨਾ ਸਾੜੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਆਓ ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਚ ਆ ਠੀਕ ਆ ਠੀਕ ਆ ਆਪਣੀ ਤਾਂ ਜੜਾਂ ਚ ਬਹਿ ਗਈ ਮੀਤ ਆਈ ਨਹੀਂ ਹਲੇ ਤੱਕ ਬਈ ਆ ਜਾਏਗੀ ਬੰਦਾ ਲੇਟ ਵੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਟ੍ਰੈਫਿਕ ਚ ਥੋੜਾ ਸਬਰ ਕਰ ਆਊਗੀ ਆਊਗੀ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈ ਜ਼ਰੂਰ ਆਊਗੀ ਹੁਣ ਦੇਖੀ ਹੁਣ ਕੋਠੀ ਦਿਖਾਊਗੀ ਆਈ ਐਮ ਸੌਰੀ ਸਰ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਲੇਟ ਹੋ ਗਈ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਕਦੋਂ ਆਏ ਅਸੀਂ ਆਏ ਤਾਂ ਬੜੀ ਦੇਰ ਦੇ ਆ ਪਰ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੁਣ ਲੱਭੀ ਹੈ ਸਰ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਮਝੀ ਨਹੀਂ ਪਰ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਈ ਜੀ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਸਮਝਾਉਣੀ ਹੈ ਸਰ ਮੈਮ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਠੀ ਦਾ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਦਿਖਾਵਾਂ ਆਈ ਐਮ ਸ਼ੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਉਹ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਆਊਟਲੁੱਕ ਹੀ ਬੜੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਠੀ ਪਸੰਦ ਹੈ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਮੈਮ ਕਮਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਕੰਬੀਨੇਸ਼ਨ ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸੂਟ ਤੁਹਾਡਾ ਪਰਸ ਵੇਖ ਕੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਮ ਦੀ ਚੋਇਸ ਕਦੇ ਗਲਤ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਪਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਇੱਕ ਚੋਇਸ ਗਲਤ ਹੋ ਗਈ ਮੈਮ ਇਹ ਗਲਤੀ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫੇਰ ਸੁਧਾਰ ਲਓਗੇ ਪਰ ਆ ਕੋਠੀ ਛੱਡਣ ਵਾਲੀ ਗਲਤੀ ਨਾ ਕਰਿਓ ਮੈਮ ਇਹ ਕੋਠੀ ਨਾ ਵਾਸਤੂ ਸ਼ਾਸਤਰ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੂੰ ਜਮਾਂ ਸੂਟ ਕਰਦੀ ਹੈ ਕੱਟੋ ਜੀ ਕੀ ਰਿਬਨ ਰਿਬਨ ਕੱਟਣ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਹੋ ਚੈੱਕ ਕੱਟੋ ਓ ਹਾਂ ਚੈੱਕ ਚੈੱਕ ਓ ਥੈਂਕ ਯੂ ਮੀਤ ਮੀਤ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਰੀਅਲ ਸਟੇਟ ਦੀ ਸੱਚੀ ਜੈਕਪੋਟ ਆ ਮੀਤ ਤੂੰ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਤੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਪਲੱਗਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਆਫਿਸ ਨੂੰ ਤਾਲਾ ਲਾ ਦੇਣਾ ਸੀ ਸਰ ਮੇਰੇ ਹੁੰਦੇ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਪਰ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਮੈਨੂੰ ਸਾਡੇ ਫਲੈਟ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਲ ਰੇਸ਼ੋ ਘੱਟ ਕਿਉਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਮੈਂ ਕੋਈ ਸੋਲਿਊਸ਼ਨ ਲੱਭਦੀ ਹਾਂ ਸਿੱਟੋ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦ ਚਾਹ ਪਾਦੂ ਹਾਂ ਤਾਰ 'ਚ ਕਾਪਰ ਅਤੇ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਸਟੋਪਰ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਇਹ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਆਹੋ ਜਿਵੇਂ ਤੈਨੂੰ ਮੱਠੀ ਖਾਧੇ ਬਿਨਾਂ ਸਬਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਸ਼ਵਤ ਖਾਧੇ ਬਿਨਾਂ ਸਬਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਇਕੱਲੇ ਹੀ 2 ਮੁਰਗੇ ਝਟਕਾ ਗਿਆ ਹੈਂ ਹੁਣ ਨੌਨ ਵੈਜ ਵੀ ਖਾਣ ਲੱਗ ਗਿਆ ਯਾਰ ਮੈਂ ਬੱਕਰਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਕਦੇ ਬੱਕਰੇ ਕਦੇ ਮੁਰਗੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਓ ਮੈਂ ਪਤੀਲੇ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਵਸੀਲੇ ਵਾਲੇ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਬਈ ਮੇਰੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਦੇ ਕਾਬਲ ਤੂੰ ਤਾਂ ਚੁੱਪ ਹੀ ਰਹਿ ਚਾਹ ਹੋ ਗਈ ਹਾਂ ਜੀ ਫਿਰ ਆ ਜਾਓ ਰੋਟੀ ਜੋਗਾ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰ ਲਵੋ ਨਕੰਮੇ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਦੇ ਰੋਬ ਤਾਂ ਐਂ ਮਾਰਦਾ 12 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਜਿਵੇਂ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਜਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਖੋਲੇ ਹੁਣ
गुड आफ्टरनून सर। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। वाहेगुरु वाहेगुरु, किसे चंगे बंदे दे मत्थे लाई। हाँ अफसर, मैं कि तू? तुसी? पहला मैं बैठांगा कि तू? तुसी? हुन तैनू मैं ठावा कि तू आपे उठ जाएगा। मैं बात नहीं सुना नहीं, मैं कह रहा बह जा। वो एक मिनट सह तो ले लैन दे। मिलाएंगा साहब नाल? हाँ ओए, खाली हाथ मिलाएंगा? मैं तेनु कह रहा फाइल फड़ा। आकी है हाँ, ना फर्द लाई है ना नक्शा। 50 गज का मसा तेरा प्लाट है, साडे महकमे ने जाते सारी गब्बे खंबा ला देना है, फिर खेली जाए बंदर किला। हाँ। जनाब हूं मैं फिर की करा? की करा नाले ना की करा। ऐतकी तनखा ते पहला कम साफ करवाई रांझिया, ये तेनु घंटी नहीं सुनदी। बस आ फाइल फड़ ते दुरुस्त करा इनू। जी जनाब। चलो आ जा भी मेरे पीछे। जी गलतियां थोड़ियां ते झाड़ा सानू पैंदियां, फिर कर दिए तेरी फाइल कंप्लीट। जदों दा गेड़े मारे ना, मेरा पहला जवाक होने वाला सी, हुण ओह स्कूले पढ़दा है, आ दूसरे दी वारी है, पर थोड़े तो फाइल कंप्लीट नहीं हुई। फिर तो फाइल कंप्लीट करनी पैनी आ। कर दो बाऊ जी कृपा, मैं तो गेड़े मार मार के थक गया, आ दिमाग का वर्डन नहीं घटता। देख गेड़े मार मार के तेरा वजन तो घट सकता, पर बड़ा नहीं कटना। फिर की करिए जी? कट फिर की बीन हैगी? नहीं सब पता नहीं निकलना। फिर की कढ़ीए? पर्स कढ़ ला। और की गाला कटेगा? हाल है होगी कंप्लीट। आलो जी, होगी दुरुस्त, कर लो चेक। ठीक है, एक बार देखता लेंदे जी। काका जी ऐसी बंदे दी बोल बाणी तो समझ जांदे हैं, तुसी ऐ करो घर पुजो ते चाह पानी दा इंतजाम करो, खंबा ते खंबे आले थोड़े मगर ही आ रहे हैं। चलो जी, फिर लंच का कम तो हो गया अपना। लंच कर पहला। सर कर लिया जी लंच। तू कर लिया? मैं तो कंटीन ची कर लैंदा हुंदा जी। की खादा अज फिर?
मटर पनीर 150 रुपए की प्लेट थोड़े वास्ते ऑर्डर करा सर। अज साडे घरों भी मटर पनीर ही आया सीगा, तू ऐ कर। हाँ जी। एक कप चार लेके आ। ठीक है सर। आ गल सुन पा दो। हाँ जी। 1.5 मट्ठी भी ले आई। ठीक है जी। पा दो। हाँ जी। मट्ठी कैंसल चाह ले आ बस। सर जी मुंह मिठा करो। एक इस खुशी च मुंह मिठा करा रहे हैं। मेरे घर जी मुंडा होया, खुश हो तुम जी की कृपा नाल। ए फिर मिठाई मैं तेरे वालों समझा कि पुरुषोत्तम जी वालों? हाँ। चलो सानू की जिदी मर्जी कृपा हुई होवे, घर च तां वजन लग गई ना कलकारियां। क्यों दार जी दी ऐसी फेंटी चढ़ी उन्होंने, दार जी साइकिल चढ़ के भज गए सी। मेनू भी पता है, पर मैं चाहना मेरा सिंगर नाम हो। ट्रैक कदों कर रहे हो मेरा? कर देना वीर जी, कर देना, बना देना तुहानू भी गुरदास मान। कंट्रोल वीर जी, कंट्रोल। देखो वीर जी हाले हुन्ने हुन्ने ते एड्डा मिलनिया शुरू होईयां ने। जदों चार पैसे कमावांगे ताइयों तां रिकॉर्ड करावांगे ना तुहाडा गाना। पर पाजी उधर पिंड दे लोकां ने मेरे बापू नूं इक्को गल दा मेहणा मार मार तां कीता होया, कि कदों आऊगी तेरे पोती रील? आएगी आएगी वीर जी, आएगी आएगी। चंगे काम नूं थोड़ा वक्त लगदा दे। ऑलरेडी कंपनी नाल साडी गलबात चल रही हैगी। मैं की पिया सोचदा वीर जी के घट्टो घट्ट 5 लाख दा वीडियो बनाईए। ना वीर जी घट हैगा, मैं कहना 7 कर लो, तुसानू दसा। हाँ फिर 10 लाख करो। चलो डन करो, मैं हिसाब ला लेना। 10 गुना 4। तू सारी गल्लां छड्डो, मैनू 10,000 रुपया दो, मैं पिंड भेजने आ पैसे। इतनी रकम? ओ वीर जी प्यार मोहब्बत भी तो कोई शायद है। देखो कंप्यूटर किंदा है? अपना। ते आ जड़ा स्टूडियो है किंदा है? ओ भी अपना। ते अपने तो कोई रुपया मंगदा हैगा? इधर आ जाओ। ਓਏ ਆਲੂਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਗੀਤ ਸੁਣਾਓ। ਆਕਾਸ਼ ਪਾਣੀ ਮਿਲਦੀ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੀ ਪਟੋਲਿਆ ਪੀ ਬੈਠਾ ਕਰਦੀ ਨੀ, ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੀ ਪਟੋ ਪੀ ਬੈਠਾ ਕਰਦੀ ਨੀ, ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੀ ਪਟੋ। ਨਾ ਤੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਕਿਉਂ ਟੰਗੀ ਹੈ? ਸੁੱਕਣੀ ਪਾਈ ਆ। ਸੁੱਕਣੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਲੜ ਲੱਗ ਕੇ। ਤੇਰੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਤੈਨੂੰ ਤੁੰਬੀ ਮੰਗੋ ਵਜਾ ਦਵਾਂ, ਸਾਰੀ ਦਿਹਾੜੀ ਤੁਰ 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 ਕਰਦਾ ਰਹੂਗਾ। ਤੂੰ ਤੁੰਬੀ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਨਾ ਜਾਣੀ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੱਜਦੀ ਆ ਨਾ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਕਰਵਾ ਦਿੰਦੀ ਆ। ਆ ਜਾਣਦੇ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਗੀਤ, ਜਦੋਂ ਗੀਤ ਵੱਜਿਆ ਨਾ ਜਮਲੇ ਦੀ ਤੁੰਬੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਗੂੰਜੂਗਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਆਪ ਹੀ ਕਹੇਂਗੀ ਕੀ ਤੇਰੇ ਨੀ ਘਰਾਂ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪੱਟਿਆ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੜੇ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਰੱਬੇ ਖੱਟ ਲਏ, ਬੜਾ ਗਵਈਆ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ। ਉਹ ਹੋਰ ਸਿਵਲ ਸਰਜਨ ਸਾਹਿਬ ਲਾਗੇ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਰੇਡੀਓ ਦਾ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਉਹ ਬਿੱਲਿਆ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਗੀਤ ਆਉਣਾ, ਉਹ ਰੇਂਜ ਪਾਲਦਾ, ਕੋਈ ਨੀ ਆ ਜਾਣਦੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਰੀਲ ਉਹਦੀ, ਫਿਰ ਵੇਖੀ ਸਾਰਾ ਪਿੰਡ ਗਾਊਗਾ। ਸਿਰ ਉੱਤੋਂ ਲੰਘਣਾ ਹਵਾਈ ਬਾਣ ਕੇ ਨੀ ਮਿਲੋ, ਉੱਚੀਆਂ ਨੀ ਗੱਲਾਂ ਤੇਰੇ ਯਾਰ ਦੀਆਂ। ਉਹ ਰੇਂਜਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰੇ ਤੇ ਨੀ ਗਾਣੇ ਆਉਂਦੇ, ਵੱਟਾਂ ਸਿੱਧੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਕਿਉਂ ਭਰਜਾਈਏ ਤੂੰ ਤੁਰਦਾ ਲੱਗ? ਲੱਗਦਾ ਭਰਜਾਈਏ ਦਾ। ਤੇਰੇ ਬਾਪ ਨੇ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੁਰਲੀ ਨਾਲ, ਕੱਢ ਲਿਆ ਵੈਰ ਬਿਲੋ, ਅੱਜ ਬੁਰਸ਼ ਮਾਰ ਮਰ ਗੱਡੀ ਦੇ ਮੈਂ ਚਾਰੇ ਪਾੜੂ ਟਾਇਰ ਬਿਲੋ, ਅੱਜ ਬੁਰਸ਼ ਮਾਰ ਮਰ ਗੱਡੀ ਦੇ ਮੈਂ। ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਹਾਂ ਮੈਂ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਗੱਡੀ ਸਾਫ। ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਆਫਿਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹਦੇ ਟਾਇਰ ਨਾ ਕਸ, ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਬੁਰਸ਼ ਨਾਲ ਕਸਾਈ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡੋ, ਕਸਾਉਣ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੈਣ ਭਰਾ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਕੀ ਹੋਇਆ ਅੱਜ? ਸਾਰੀ ਰਿਪੋਰਟ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਤੋਂ ਪੀਜ਼ਾ ਹੀ ਆਰਡਰ ਹੋਏ ਨੇ, ਐਡਾ ਵੇਲ ਆ ਗਿਆ। ਐਡਾ ਨਹੀਂ ਕਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਪੈਸੇ ਕਿੰਨੇ ਖਰਚ ਹੋਏ? 1800। ਹਾਂ
1800 मेरा महीने का पेट्रोल मिनटा च खा गए। मैं हुणे लैंदा इहनां दी खबर। तू इत्थे खड़, मैं पुछदा इहनां नूं। अद्धे महीने का पेट्रोल मिनटा च हड़प गए तुसीं? की कहा? मैं कह रहा सी कि इन्ना खांदे ही क्यों पहला के बाद च औखा होना पए। जीजा जी हाँ। मैं ता दीदी नूं पहले ही कहा भी फ्रूट खाया करो, सेहत चंगी रहिंदी है। ओए तू सादा ही सेब खा रहा है? 250 रुपए किलो है। 250 रुपए किलो? इन्ने महंगे? यह मुल्लापुर तो नहीं आंदे? 12 मुल्ला तो आंदे जिन्हां नूं तू शलगम दी तरह चबड़ चबड़ चबी जा रहा है। क्यों जी, तुहानू मेरे भरा दा खाना चुभदा? नहीं, मैं तो इहदी नॉलेज वास्ते दस रहा सीगा कि सेब 12 मुल्ला तो आंदे, तू खा, सारा खा जा। खबरदार खबरदार, जे मेरे भरा नूं कुछ कहा तां इस घर दे विच जिन्ना भी समान है ना, मैं सारा अपने पेकियां तो लेके आई हुई हां। जस्सी जी, समान तां बेशक तुसी होर भी ले आंदे, पर इह संद नूं लियाणा की बहुत जरूरी सी। की तुसी ना फेर होगी जंग शुरू? पापा कदे दा घर च शांति रख्या करो। पीए मैं तो शांति रखण नूं तैयार है, इन्हां दोनों नूं तो बाहर कढ़ पहला। केड़ी शांति? तेरे मेरे मुंह तो गाल निकल लगी सीगी। पापा प्लीज समझा करो। पापे नूं ही समझाई जाया कर, इन्हां नूं भी कदे कुछ समझा लिया कर, पापा ही ना समझ इत्थे बस। मम्मा तुसी तो मैं भी जावा हुण? नहीं मामा जी, तुसी खड़ो इत्थे, मैं जा रही हां। रोज रोज दा ड्रामा। दीदी ओ तुसी भी जूस पी लो। पापा तुसी नी टेंशन ना लिया करो, पहले ही बीपी दी मेडिसिन चलदी है। आ लो पानी ते आ रही थोड़ी दवाई। बेटा एक तू ही है जो मेरा इन्ना ख्याल रख दी है, बाकी तो इस घर च किसी नूं मेरी फिक्र ही नहीं है। तेरे करके ही बेटा मैं इत्थे टिकया हां, नहीं तो अब। पापा डोंट वरी, मम्मा नूं मैं समझा लूंगी, तुसी हुण दवाई लो ते आराम नाल सौ जाओ, ठीक है? गुड नाइट। गुड नाइट बेटा। खर्चा तो पहले ही इन्ना होया पिया, अद्धी गोली हुण खा लैंदा, अद्धी कल नूं खा लूंगा। और हाँ देखी, बस ऐ समझ ला, मेरी अखा सामने घूमी जाती है। दूध चिट्टी जमा जैस्मीन दे। इस आशिक नूं तां ठीक करना पैना। मेरा तां यार वेंदिया सारी दिल आ गया है। ओ गल भी कर लांगे, इहो जिहे कम्मां च काली थोड़ा करी दी है, चीज दा भाव वध जांदा हुंदा। खड़ तैनूं तां मैं दसदी आ, पहला फोन नंबर दा ही हल करदा। एक्सक्यूज मी, ए की बदतमीजी है, मैं कदों दी सुन रही हां, एक की बकवास करी जा रही है। ओ हेलो, तेनू की हो गया? मेनू कुछ नहीं होया, पर आशकी दा भूत तेरे ते सवार होया लगदा है, कदे फूल आखदा है ते कदे नंबर लैण दीआं गल्लां करदा है, की ए सब? ओ मिर्चे जीए, होया की? नाले ना एडी गल है नहीं तेरे च, जिड्डी आवाज की फिरदी है, जा काम कर अपना जाके। ओ यार कुछ नहीं, कमाल है, चंडीगढ़ आके जणा खणा अपने आप नूं रोमियो समझी जांदा है। ओ पूंड उठो, ए साले उठो ना। की है यार, सौ लैण दे, रात नूं व्हाट्सएप ते टिके रहना, सवेरे सराल वांगू लटिया रहना। खड़ जा यार, सूरज ता चढ़ लैण दे। ओ सूरज ता कदों दा चढ़िया होया, हुण कमरे जा वड़े। ओए उठ के नहाला, हुण तेरे नाल तां कां चंगे आ। कां नहा ले भाई। दूजा ए जिहड़ा अंदर बड़िया रहिंदा। ओ फोरजी, हां जी आ जा, हुण तू वी बाहर। आ गया भाई, सेंड हो लैंदे। ओ यार मैं पहला ही बहुत लेट हां। आ गया भाई, आ गया।
भाई अंदर तो स्पीड बाली तेज है। स्पीड नू अंदर टावर लग गया है। लगदा स्पीड दा फतेह। सत श्री अकाल भाई जी। सत श्री अकाल। ओए जिंदगी च कोई टारगेट रख के फतेह वांग मेहनत करनी सीख लो। ठीक है भाई जी। मिलते हैं शाम नू। चंगा जी। यार बाई नू वेख के तो यार सह ही सुक जांदे। यार गल तो तेरी सही है पर बाई दा रब वरगा आसरा है। गुस्सा ना करो जी थोड़ी कुर्सी ते बह गया। कुर्सी तो कानू है तो मेरी जड़ा च बह गया। ए मुरली। हाँ जी। लिया बत। होर किन्ने खाओगे? अज भुख घटी है चार की होर खा होने हैं। मुरली एनू गिन के नहीं चिन के दया कर। नाले एक गल मेरी होर सुन ले ध्यान नाल। पहले इनू रजा लिया कर मैनू बाद च बुलाया कर। सरदार जी थोड़े वास्ते दुध गर्म करके लिया दें। चल दुध ही लिया दे। ओ जी गल सुनो जी थोड़े ऑफिस दे विच तां शहर तो किन्ने लोग बिल भरा आते हो। तुसी किसे नाल मेरे वीर दे रिश्ते दी गल करो ना। हाँ हले इहदी खाण पीण दी उम्र है इहनू रिश्तियां दी की लोड़ है हले। तू खा। दीदी तू परवाह ना कर की फायदा तुहाडे एडे वड्डे अफसर लगन दा जे तुसी मेरे वीर नू वटना ही ना लवा सके ता। साडे महकमे च बटना नहीं करंट लगदा है 440 वोल्ट दा। कहे तां ओह लवा दा इहनू। गुड मॉर्निंग डैड। गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग मॉम। गुड मॉर्निंग बेटा। कुछ खा लें दे। डैड पहले मामा जी दा राज लैन। नाले थानू तो पता ही है मैं हेल्थ नू लेके किन्नी कॉन्शियस हाँ। मैं चल दी ऑफिस। बाय डैड। बाय मॉम। बाय। ए तो कुछ सीख लो ना तू तो खा। हाँ। दीदी रांझे मजनू पुन्नू फरहाद दियां गल्लां सावन पतझड़ बसंत बहार दियां गल्लां तू मिलेगा तो करांगे फेर बह के हकीकी इश्क मुहब्बत ते सच्चे प्यार दियां गल्लां। जेकर तुहानू किसे विछड़े दी भाल है तो चुको फोन ते करो कॉल। मैं अपनी आवाज़ दे जरिए तुहाडा मैसेज तुहाडी मुहब्बत तक जरूर पहुँचावांगा। हाँ इस साडी कंपनी दे पोस्टर उत्ते अपना पोस्टर ला रहे दिस इज टू मच। हैलो। हाँ जी। हैलो मैं एक कुड़ी नू प्यार करदा सी जी उन्हें मैनू कोर्ट मैरिज करन लई कोर्ट सद्दिया ते आप आई नहीं। मैं उत्थे उदी उड़ीक च बैठा कल्ला ही रोंदा रहा। गल ही कोई नहीं पाजी तुसी नाम दसो उहना दा। उहदा नाम जी हलो असली नाम नहीं प्यार दा नाम जिवें सोना जानू मिठी हुंदा है। प्यार ना बुग्गी कहिंदा सी जी। हलो बुग्गी जी मैं आरजे फतेह तुहाडे प्यार दा तुहाडे तक संदेश पहुंचा रहा कि तुहानू कोई बेहद प्यार करदा है। ओए रौला साहब मैं बिना गल्ल रौला नहीं पा रहा मेरी पानी बहुत खराब कर रहा। कीटाणु होने ने पानी उबाल के पी लिया करो। तुहानू पता केमिस्ट दुकान तो लाल दवाई मिलती है ਉਹਨੂੰ ਟੈਂਕੀ ਚ ਪਾਓ। ਓ ਰੌਲਾ ਸਾਹਿਬ ਪਾਣੀ ਲੀਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪਾਣੀ। ਓਹੋ ਪੱਕੇ ਭਾਂਡੇ ਚ ਪੀਆ ਕਰੋ ਕੱਚੇ ਚ ਤੇ ਲੀਕ ਹੋਣਾ ਹੀ ਹੈ। ਓਏ ਰੌਲਾ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਕੋਈ ਖੁੰਝਾ ਨਹੀਂ ਛੱਡਿਆ ਕਿੱਥੇ ਭਾਂਡਾ ਰੱਖਿਆ ਹੋਵੇ ਪਾਣੀ ਛੱਤ ਪਾੜ ਕੇ ਬਾਹਰ ਆਂਡੂ ਫਿਰਦਾ। ਵਕਤ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਜੈਨੂਅਨ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਪਾਣੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹ ਰੌਲੇ ਨੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਇਹ ਪਲੰਬਰ ਨੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਔਖਾ ਹੈ ਪੱਕਾ ਔਖਾ ਹੈ ਔਖਾ ਹੈ। Good morning, sir. काली गुड मॉर्निंग। काली गुड मॉर्निंग। इतना तो खरीदा रहा ना आप इस माला करो मैं तो नहीं काबू आते। की होया सर? ये तो वही है 102 नंबर फ्लैट वाला जिन्हों आप पिछले महीने ही फ्लैट बेचे। उस तो बाद फ्लैट भी तो कोई नहीं बिकया ना। सर एक आइडिया दवा। दो। सर आपनू ना एडवर्टाइजमेंट का तरीका बदलना पड़ना। पर सारे शहर च ता साडे ही पोस्टर लगे ने। सर ओ ता ठीक है पर आजकल लोकी पढ़दे घट ने ते सुनदे ज्यादा ने। की? सर रेडियो बिग एफएम। रेडियो बिग एफएम। ਯਾਰ ਦਿਓ ਸੋਚਦੇ ਕੀ ਪਏ ਹੋ? ਵੱਡੇ ਦਾਰ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸੀ। ਹਲਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਛੋਟੇ ਦਾਰ ਜੀ ਕੰਚਿਆਂ ਵਿਚਾਰ ਗਏ ਇਹਨੇ ਹਾਰ ਤੋਂ ਮਾਯੂਸ ਹੋਏ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰਨ ਲੱਗ ਗਏ। ਹਲਾ ਵੱਡੇ ਦਾਰ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੱਕੀ ਡਾਂਗ ਆਪਣੇ ਦਾਰ ਜੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਦਾਰ ਜੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੱਡੇ ਦਾਰ ਜੀ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆਪਣੇ ਦਾਰ ਜੀ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਵੱਡੇ ਦਾਰ ਜੀ। ਬਸ ਕਰੋ ਵੀਰ ਜੀ ਵੱਡੇ ਦਾਰ ਜੀ ਥੱਕ ਜਾਣਗੇ ਨਾ। ਹਾਏ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦੀ ਐਡ ਦੇਣੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਗੁੱਡ ਆਫਟਰਨੂਨ ਸਰ ਆਈ ਐਮ ਮੀਤ। ਕਿੰਦੇ ਮੀਤ? ਕੰਟਰੋਲ ਵੀਰ ਜੀ ਕੰਟਰੋਲ। ਸਰ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਮੀਤ ਹੈ। ਵਿਰਾਜੋ ਜੀ ਹੈਵ ਅ ਸੀਟ। ਹਾਂ ਵਾਟ ਕੈਨ ਵੀ ਡੂ ਫਾਰ ਯੂ? ਇਤਨੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ
हफ्ते भर दी अंग्रेजी अज मुका छड़नी है तुसा वाह जी वाह हां जी तुसी दसो सर साडा रियल एस्टेट दा काम है ते मैं बिग एफएम रेडियो दे उस शो विच ऐड देन आई हां जिसनु फतेह होस्ट करदा है सर मैं ओदी बहुत वड्डी फैन हां तुसी की जी सारा ट्राई सिटी ओंदा फैन होया पियागा ओ दो दो प्रोग्राम होस्ट कर रिया गा एक मॉर्निंग विच ते एक इवनिंग दे विच अच्छा मैं की सोचदा फिर जी मेनू किंज पता होना है तुसी सोच रहे हो ना ते तुहानू पता होना चाहिदा यार ए भी ठीक जे तुसा ए दसो तुसा एड मॉर्निंग वाले प्रोग्राम चलवानी जे के इवनिंग वाले सर तुसी एदा करो एड दोवें शोज़ च चला दियो ठीक है जी साडे ते काम ही होगा एड चलाने दा फिर आ रिया ब्रोशर ए इधर ले आओ इधर ते आ रिया थोड़े पेमेंट दा चेक ए इधर दियो ए वैसे एंदी की लोड सी कंट्रोल करो वीर जी मैं थोड़ा सेंटीमेंटल हो जाना सर एक गल पूछा तुसा दो पूछो सर ये अपनी एड कदों तो चलेगी बस तू साइड तो चले उठो ऐड चली इधर वीर जी इधर पता नहीं यार कहता रहेगा कि वीडियो बना दांगे कर भी की सकते हैं यार लारे ये लाई जंदे जदों मिलदे आही कोई कह के टाल देंदे ओ हेलो एक मिनट होल्ड करी ओ मिर्चे तू अच्छा तू ए उम्मीद ना तेथों ही कीती जा सकती सी बाय द वे ए दुनिया दे सारे पुट्ठे काम तेरे हिस्से ही आंदे ने मेनू तो पहले ही पता सी ए वाला काम भी तेरे वर्गा इडियट ही कर सकदा है परा कर इनू ओ चल चल अच्छा फिर आ ले ओ मैडम आ की करता ओ बड़ी गड्डी दा बहुता मान नहीं करीदा साडे घरे भी हैगी है बैगनार ओ मैं तां चित के लिए आसी पल्ले अड के बाऊ जी दे हड़े कड के ओ झरीटा पादिया आई एम सॉरी अंकल ओए अंकल ओ मैनू अंकल कहता मैं तेरे डैडी ना पढ़दा रहे ओ बैज ओए बेड़ा नाचदा ओ मैं कहा सी मेरे मुंह दे डंडे पैंटे कर दे ओए हां दी कुड़ी मैनू अंकल कहगी ओए अंकल 2000 रुपया कड मैनू मेरे स्कूटर दे पैसे चाहिदे 2000 रुपया कड छोटे वीर हां नुकसान तो 5000 का हो लगता सुनिया हाँ जी की 5000 छोटे वीर कट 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 5000 कट ओ किथे तुहाडा वड्डा अफसर है बुलाओ अपने वड्डे अफसर नू ओ बीबी ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਉੱਪਰ ਇਹ ਸੈਲਫੀ ਖਰਾਬ ਨਾ ਕਰ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਫੋਟੋ ਖਿੱਚੀ ਜਾਓ ਕੰਮ ਨਾ ਕਰਿਓ ਕੋਈ ਜਲੂਸ ਕੱਢੋ ਜਲੂਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦਾ ਵੇਖਿਓ ਕਿਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਬਗੈਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਯਾਰ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਇਆ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਇਹ ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਸਾਰਾ ਦਫ਼ਤਰ ਸਿਰ ਤੇ ਕਿਤੇ ਚੱਕਿਆ ਬਹਿ ਕੇ ਗੱਲ ਕਰੋ ਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਖੜ ਕੇ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਜਾਣਾ ਅੱਜ ਪਾ ਦੋ ਹਾਂਜੀ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਗਾਲੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਦਾ ਸਿਰ ਹੈ ਨਾਲੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਮੋਟੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਗਾਲੀ ਕਿਉਂ ਕਰਾਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਉਹ ਤੂੰ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਕੌਣ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਅਫਸਰ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਤੇ ਦੇ ਜਨਾਬ ਉਹ ਭਾਂਬੇ ਹਾਂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜਨਾਬ ਮੈਂ ਦੱਸੂ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਦਾ ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਕਹੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਹੋਰ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਬੁਲਾ ਲਾਂ ਇੱਥੇ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਵੱਡੇ ਸਾਹਿਬ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਆ ਵੇਖੋ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ 3 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਖੰਬੇ ਸਮੇਤ ਤਾਰਾ ਖੇਤਾਂ 'ਚ ਡਿੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਗਿਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਗਿਰੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ ਵੇਖੋ ਨਾ 3 ਰਾਤਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰਦਿਆਂ ਫੋਨ ਦੀ ਘੰਟੀ ਵੱਜਦੀ ਹੈ ਪਰ ਚੁੱਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਹੁਣ ਤਾਂ ਫੋਨ ਦੀ ਘੰਟੀ ਵੱਜ ਵੱਜ ਕੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਦਾ ਗਲਾ ਵੀ ਬਹਿ ਗਿਆ ਹੋਣਾ ਤੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਡਿੱਗੀਆਂ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਹਾਂਜੀ ਟੈਲੀਫੋਨ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਡਿੱਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦੇਖੀਆਂ ਘੰਟੀ ਤੂੰ ਹੱਥ ਨਾਲ ਵਜਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ ਚਲੋ ਮਿੱਟੀ ਪਾਓ ਜਨਾਬ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਵੇਖੋ ਹੁਣ ਤੇ ਕੰਪਲੇਂਟ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਹੁਣ ਤੇ ਚੁਕਾ ਦਿਓ ਤਾਰਾਂ ਇਹ ਤਾਰਾਂ ਡਿੱਗੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਤੋਂ ਪਜਾਮਾ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਿਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕ ਕੇ ਆਪਾਂ ਪਾ ਦਈਏ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਸਿਸਟਮ ਨਾਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸਿਸਟਮ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਾ ਹਿੱਲਿਆ ਪਿਆ ਹਿੱਲਿਆ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕੋਈ ਡੇਰਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹਿੱਲਿਆ ਪਿਆ ਮਾਈਂਡ ਯੂਅਰ ਲੈਂਗੁਏਜ ਇਹ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਮਹਿਕਮਾ ਹੈ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਮਾਫੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੀ ਪਰ ਵੇਖੋ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ ਜੇ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਕਿਸੇ ਜੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੌਕਰ ਚਾਕਰ ਨੂੰ ਕਰੰਟ ਪੈ ਗਿਆ ਤਾਂ ਫੇਰ ਕਰੰਟ ਨਹੀਂ ਪਏਗਾ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਮੇਰੀ ਗਰੰਟੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਸਾਡੀਆਂ ਤਾਂ ਖੜੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੰਟ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਟਿੱਗੀਆਂ ਚ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਜੋ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੋ ਜੂਗਾ ਜੀ
काम तो स्टॉपर ने करना है, मैं तो मोहर ही लानी है बस। शुक्रिया जी। शुक्रिया। शुक्रिया जी। स्टॉपर। स्टॉपर जी, सत श्री अकाल। रेडी होवे या दुकान होवे, शोरूम होवे या मकान होवे, वेचन लई आवे जदो भी मन च ख्याल, तरनजीत सिंह रौला नू करो कॉल। जिन्हां दे किसे भी सौदे विच कदे नहीं हुंदा रौला, इसे लई हमेशा याद रखो, रियल एस्टेट एडवाइजर रणजीत सिंह रौला। अज यार दिती है, ग्राहकां दे फोन आने शुरू हो गए, सुन ले। हेलो, रियल एस्टेट एडवाइजर रणजीत रोला स्पीकिंग। दसो की रोला आ? रोला साहब, चीमा बोलदा मैं। ओ चीमा जी, की हाल आ? हाल ता ठीक है, ओ 15 सेक्टर वाली कोठी खाली करा दियो छेती, अपने गाहक लागे ने। खाली खाली करवा देंगे। गुड आफ्टरनून सर। हेलो, गल सुन मीत, ओ जेड़ी 15 सेक्टर वाली कोठी है ना, ओदा ग्राहक लभ गया। देख, किराएदारा नु कटना तेरा काम, ए तेरे तो अलावा कोई कर भी नहीं सकदा। ओके सर, डन। ठीक है जी, ठीक है, साड़ी ताजी पूरी तैयारी है। मेरा प्राता जी कोहेनूर दा हीरा है, हीरा। ते एस हीरे नू चढ़न वास्ते एक सोने दी मुंदरी दी लोड़ है, बस। दीदी, सोने दी नहीं, पित्तल दी भी चलेगी। नहीं जी नहीं, बस जी मेरे भरा दे चेहरे ते ता इन्ना नूर है जी, इन्ना नूर है, जेड़े घर च जांदा है ना, बस एक वारी ता घर चमका दिंदा है। नहीं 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 नहीं, विकवा नहीं जी, चमका दिंदा है। हां जी, ठीक है जी, ठीक है, ठीक है जी, असि बेसब्री नाल तुहाडा इंतजार करांगे। ओके जी, बाय। दीदी, मेरा ब्याह होता जाएगा ना? होगा किवें नहीं वीरे, मैं ता ला दूं तेरे वास्ते कुड़ियां दियां लाइना। दीदी, तुसी किन्ने चंगे हो। हाय मेरा सोना जा वीरा। उस्ताद फिर टपड़ा खा गया। जे मैं गवाह दा हाल कर सकदा, सोच तेरा की करूं। फतेह भाई, जा तू स्टार बन गया ना, मेरे ब्याह दे खाड़ा लाएगा। खाड़े दी गल बाद च, तेरा ब्याह हो जू। ओ कोई ता बेभागी हो जेड़ी एदे लड़ लगू। ते जे लड़ लगू फिर ता काका खाड़ा भी लगू। ओ खाड़ा जद लगू लगू, पर भाई तेरी इस गल ते पैग जरूर लगू। फतेह, खाड़े दे पैसे दी गल हुणे कर लै तू भाई, फिर मुड़ के तैं हो जाना स्टार, तेरा बच जाना रेट, फिर तेरे मैनेजर दे आले दुआले घूमते फिरांगे असीं। मुड़ के फिर मैनेजरां नूं फोन करीदा, मैनेजर अगो कहिंदे ने सर जिम च ने, सर जूस पी रहे ने, ऊं भावें बाई इन्हां नूं कोई पानी ना पुछदा होवे। गेड़ी आई है। ओ की आई आ? गेड़ी आई है। ओ की आई आ? गेड़ी लाउणी है। कोई गेड़ी गुड़ी नहीं लाउणी, समझे? बाई जी, कदे छोटे वीरां दी वी गल मान लिया करो। नहीं मते फिर प्लीज। साडा शहर विच रौला जिवें वटदा, घूमे सड़कां ते टोला कौम जटदा। साडा शहर विच रौला जिवें वटदा, घूमे सड़कां ते टोला कौम जटदा। काली गड्डी साडे थले जेड़ी रोड, पूरा मल्ले वेख बह गया रकाना दिल फड़के। आ मुंडे केड़े पिंड दे, आ मुंडे केड़े पिंड दे, सारा पुछदा चंडीगढ़ खड़के। आ मुंडे केड़े पिंड दे, आ मुंडे केड़े पिंड दे, सारा पुछदा चंडीगढ़ खड़के। आ मुंडे केड़े पिंड दे। पता नहीं की दे हिस्से
ओ नारा थारा वालियां ता बहुत पिछे आउने गबरू पता नहीं की दे हिस्से आ मर जान नाश देना लड़ लड़ के आ मुंडे केड़े पिंड दे आ मुंडे केड़े पिंड दे सारा पुछदा चंडीगढ़ खड़ के आ मुंडे केड़े पिंड दे आ मुंडे केड़े पिंड दे सारा पुछदा चंडीगढ़ खड़ के आ मुंडे केड़े पिंड दे दूर टेंशना तो लगी पूरी मौज आ साडा कादा आ ग्रुप नहीं फौज आ सिर बोल दी जवानी चढ़ चढ़ के आ मुंडे केड़े पिंड दे आ मुंडे केड़े पिंड दे सारा पुछदा चंडीगढ़ खड़ के आ मुंडे केड़े पिंड दे गुड मॉर्निंग सर मैं तो हड्डी वेट कर रहा सर सिरे थोड़े ब्रोशर्स ठीक है बाकी कल मैं रोला जी नाल फोन ते कर ला जी करो छेती ऐतकी की दी कृपा होई है कृपा तो परशोत्तम महाराज दी होई है पर मुंडे वाली नहीं प्रभूषण वाली कृपा होई है रख जा रख जा परशोत्तम महाराज बड़ी छेती कृपा करते हैं परशोत्तम महाराज वाह उस्ताद इन्नी छेती रोटी नहीं खांदा जिन्नी छेती टपला खांदा है आहो हाँ जी कौन जी मेनू मेरे बॉस रोला जी ने भेजा है एक कोठी खाली करनी पैनी है कोठी पर कोठी तो हुणे स्वीटी कोल है स्वीटी स्वीटी कौन बहुत खतरनाक आ पर हटो मैं देख दिया कौन है स्वीटी स्वीटी ना चीज नु ही प्यार नाल स्वीटी कहंदे आ जी थानु ए कोठी खाली करनी पैनी है हो गई होर हुकम करो जी बस उस्ताद जी की होया प्यार ओ तो पहला भी होया सी ओ पहला सी ए आखरी आ उस्ताद फिर टपड़ा खा गया आहो उस्ताद जी रहांगे किथे तो अड्डा ते पता नहीं मैं तो ओदे दिल च रहूं दिल च पर उस्ताद जी एहो जी शकल नाल कब्जे वाले मकाना विच ता रहा जा सकदा है पर किसे दे दिल विच नहीं वीर जी आ गए ने वीर जी बड़ी मुबारक वाली गल हो गई जी बहुत बहुत पहुंचे हुए बहुत पहुंचे हुए बस कर दो ना वीर जी उनकी चांते पुचा के छड़ोंगे ज्यादा हो गया और की बहुत पहुंचे हुए महापुरुषन परशोत्तम जी महाराज ओ तुम्हारे प्रोग्राम विच एड लगानी चाहते हैं मैं क्या सच कह रहे ने बहुत पहुंचे हुए जोशी ने एक बार जो गल मुंह चो कट देंदे ने ना ओ पूरी होके रहंदी है मान लो तुसी ये गल हां पर ये गल इत्थे सच नहीं होनी केड़ी गल
आ थोड़े महाराज वाली मेरे प्रोग्राम से ओदी कोई ऐड नहीं चलूगी। इतना ना क्यों ए देखो वीर जी वाल देखो ए कड़ा म्यूजिक नु मानदे ने पर तुहाडा ट्रैक करान वास्ते ए वीर जी दिन विच त्रै त्रै घंटे रियाज कर छड़दे ने यार। सजना वे सजना तेरे शहर वाली सानू कंट्रोल कर लो ना यार वीर जी। ओए मैं ते कंट्रोल कर लवांगा पर अंदर वाला गुरदास मन भावुक हो जांदा है। पहला इस बार वाले नाल ते सौदा कर लिए। हां ते फिर डील पक्की समझिए। पक्की है वीर जी पक्की। ए बहुत ही बीबा चैप हैगा ए मन जाएगा मैं गारंटी देना आई गारंटी मिली कसम खाओ बाय गॉड दी कसम। ते फिर ते डील पक्की है ऐसे गल ते फिर हाई टेन करिए। हो जाए ऐते चला गया वे ते फिर इधर आ जाओ ना यार आ जाओ। ओ मुरली आया सरदार जी आ फड़ मंडी गया सीगा जी पूरे 60 रुपए की सब्जी लेके आया आप फड़ गोभी आलू गोभी बना ली ए आलू गाजरा बना ली ए आलू मटर बना ली। पर सरदार जी आलू कित्थे है जी हफ्ता पहला अद्धा किलो आलू लेके दिते सी ओ कित्थे गए ओ तो जी परौठियां च पाले सी तो हुण सानू गाजरां च परौठियां पाके खवाएंगा हैं। ओ मेरी कार कित्थे गई ओ तो जी बेचती थोड़े साला साहब ने ले मेरी कार बेचती मैनू पुछे बगैर मैं हुणे खबर लैंदा ओदी इन्नी हिम्मत हो गई ओदी। ओ मिठू हाँ जी इत्थे बैठा किले चबी जा रहा है उधर तू मेरी कार मेरी परमिशन तो बिना ही बेचती। बस बेचती जीजू पुरानी हो गई सी जीजू ऐ ता पुरानी तेरी दीदी भी हो गई है एनु भी बेच देगा। ओ हेलो मुंह संभाल के गल करो जी फिर क्यों गए जे मेरे भरा ने गड्डी बेचती था मेरे नाते सी। नहीं नहीं मैं ता ये कह रहा सी का के एनु एनी भी ढिल ना दो के किसी दिन मैनु ही बेच दे। एक्सपायरी डेट दे समान नु कोई नहीं खरीदता। पर मैं ता सुनया सी का के ऑनलाइन सब कुछ बिकता है। ओहो छड़ो जी तुसी मेरी गल सुनो मेरे ना दूर दे रिश्तेदार आ रहे ने मेरे भरा नु देखन वास्ते। ओना नु कहो दूरों ही एनु देख लेन। दूरों दूरों देखन नाल ब्याह नहीं हुंदा जीजू तेरा ता नेड़े देखे भी नहीं होना। दीदी होना किवें नहीं जी मैं कराऊंगी आपदे भरा दा ब्याह कराऊंगी भी थोड़े खर्चे ते। मेरे खर्चे ते आहो आलो सरदार जी चाह। कितनी बार तैनू कहा अद्धा कप ले आया कर चाह मेरे वास्ते बेवकूफ रखे थे सारा दिमाग खा लिया मेरा इन्होंने दुखी किता पे आया मैनू। पापा की होया कुछ नहीं बैठा जी तुसी खर्चे दी नहीं टेंशन ना लिया करो सब ठीक हो जुगा ठीक है नाले सच थोनू याद है ना कल तुसी रेगुलर चेकअप ली डॉक्टर कोल भी जाना है। हाँ। याद नाल जरूर जा आयो हाँ सौंजो टाइम सिर। पीपे विच ना टिका आटा बिजनेस दे विच पैंदा काटा घरवाली दे ओवर खर्चे ना बच्चियां दे क्लियर होन परचे जा अनजाने मेहमाना तो हो परेशान ता परशोत्तम जी करनगे पक्का समाधान संपर्क करो 5050404045 ते। बैठो सर। थैंक यू। हाँ जी सर बड़े परेशान लगते हो की परेशानी है एक परेशानी होवे तो दस
मेरी तो जिंदगी परेशानियां नाल भरी पई है। फिर तो बिल्कुल सर सही जगह आए हो। साडे गुरु महाराज कोल हर परेशानी का निवारण है। समाजिक होवे, विवाहिक होवे या फिर परिवारिक होवे। पर तानू केड़ी परेशानी है ना जो? एक्चुअली मैनू ना थोड़ी थोड़ी सब परेशानियां है। फिकर ना करो सर, अतिया परेशानियां ता साडे गुरु महाराज दे दर्शना नाल ही ठीक हो जांदियां। ते बाकी दियां अतिया ओना दा की करना है? सर वो भी ठीक हो जानगियां गुरु महाराज दे दसे होए उपाय नाल। तुसी अपना नाम दसो। कैम लगते तो है नी? नहीं नहीं मेरा नाम कमर महिंदर सिंह है। KM कैम कैम करके भेजांगे थानू सर। लियाओ 3100। 3100 का दा? दर्शना दा थोड़े गुरु महाराज जी दे। अच्छा सर वो ता गल वखरी है पर इत्थे 3100। आ फड़ो। बड़े महंगे दर्शन है थोड़े। आओ बच्चा ज्योतिष विद्या ग्रहण करने वास्ते बड़ा ही खर्चा करना पैंदा। मैं भी इंजीनियरिंग कीती है, ओ केड़े मुफ्त हुंदी है पहलवान जी? पहलवान जी नहीं, पुरुषोत्तम। पुरुषोत्तम पुरुषोत्तम जी। पुरुषोत्तम जी मैं ये कह रहा सीगा कि 3100 रुपया कुछ ज्यादा नहीं है दर्शन दा? बच्चा अजे ता GST लगना। पर मैं सुने हैं बाबे नु GST माफ हुंदा है। बाबे नु तो बहुत कुछ माफ हुंदा है पर GST नहीं। हाँ बाबे नु बलात्कार ते कत्ल भी माफ हुंदे। बच्चा तू बाबे दी गल छड़, अपनी समस्या दस। जे मैं अपनी समस्या आप ही दसनी है। हाँ। तो फीस किस चीज दी लेती है तुसी? बड़ी माड़ी घड़ी आया बच्चा। सारी ग्रह दशा विपरीत है, सारा ही उल्ट पुल्ट होया पिया। सारा उल्ट पुल्ट होया पिया। इस तो पता लगता है कि तेरी मौत बहुत नजदीक आ गई। अरे मौत किस तरह है कि पहलवान जी? पहलवान जी नहीं, पुरुषोत्तम। पुरुषोत्तम हाँ जी हाँ जी हाँ जी, मैं ये पूछ रहा सीगा पुरुषोत्तम जी भाई, ये मेरी मौत एक्सीडेंट नाल होएगी कि बीमारी ठमारी नाल? तेरे मत्थे ते तीन लकीरां ने। मैनू तो कदे नहीं दिखी। मैं ज्योतिषियां मैनू दिखदियां ने। ये तिने लकीरां तेरी मौत दे तीन संकेत ने। पहला संकेत, एक हफ्ते दे अंदर अंदर तेरी दिहली को रिश्ता होगा। संकेत नंबर 2, किसी भी गंजे बंदे दे मत्थे नहीं लगना। ते जे कोई गंजा मत्थे लग भी जाए ना, बोलना नहीं, चुप। ते संकेत नंबर 3, किसी कोलों भी बदाम नहीं लेने। बदाम नहीं लेने। ते जिधर तिने संकेत तेरी जिंदगी च वापर गए ता उदन ही समझ लई के खतरे दा कुकू बोल पिया। ब्राड़ंकल ठीक हो तुसी? की होया? तू रोज सानू हसाना है, असी एक दिन तेरे नाल मजाक भी नहीं कर सकते। पर अंकल सच मन्यो मेरी तां जान निकल गई। कमलिया तू तां मजाक नूं सीरियस लै गया। अंकल मजाक करन दे कई होर तरीके भी ने, प्लीज अगे तो मेरे नाल कदे इदां दा मजाक ना करियो। एवें इन्ना उदास ना हो, इन्ना प्यार करदे आ तू सानू, ओए इन्नी छेती नहीं मरदे असी। छड्डिया करो अंकल तुसी जी, बहुत खराब हो सारे। एक्सक्यूज मी, आई एम सॉरी। मिर्चे तू? दरअसल अपा जिन्नी बार भी मिले हां हमेशा गलत फहमी हुई है। ओ मेनू तो किसी गल का पता नहीं, तू ही हर बार खामखा गल पैंदी रही है। खामखा नहीं,
उस दिन सवेरे पुठे सीधे जे कमेंट्स नहीं करदा सी। ओ अच्छा, ओ दा मैं दोस्त नाल फोन ते कार बारे गल करदा सी, तू ही राशन पानी लेके चढ़ गई। ओहो रियली, आई एम सो सॉरी। बाय द वे, तुसी सोशल वर्क की कर दे हो या कोई होर काम कर भी है? मैं बिग एफएम ते आरजे फते। फते? सुपने चो बार आओ, एक काम च दिल लाओ। ओए स्वीटी, एक टाइम ते कोई काम करदा है, मोहब्बत मोहब्बत ते सिर्फ मोहब्बत। तेरे इश्क दे चक्कर च लोकां ने सानू सीरियस लेना छड़ता। ओए तानू लड़न दी पई है, मनु इश्क च मरन दी पई है। बॉस फिर चुक लियाइए सया, हुन अपनी भाभी नु चुक के लियाएगा। ओए तैनू मौत ते स्वीटी दा पूरा खौफ नहीं? मिस्टर इस तो पहला तुसी टपला खाओ, थोड़ा रिश्ता ले जांदे उहनां दे घर। हैं एनू कहंदे आ चेला, जाओ जाके गल करो मेरे प्यार दी। ओए थोनू भाभी बाजा मार दी। ओ ठहरो, खाली हाथ ना जायो। बॉस कड्डो फिर पिस्टल। सालिया कब्जा लैण नहीं जाना, रिश्ता लैण जाना है। बॉस ठीक है फिर, फिर असी ले जांगे एक पिप्पा बिस्कुटा दा, दो दर्जन केले,
संभाल गोरिए चुन्नी च सब मेले नी संभाल गोरिए चुन्नी सोलियो रिश्ता लेन जाना भैन दा संधारा देन नी चले ओ शगना दे लड्डू लेके जायो ओ मोती चूर दे लड्डू लो जी मुंह मीठा करो अद्धा अद्धा कर लो तुम वेखो जी रिश्ते तो बूंदी वांगू होंगे ने जेकर उन्हें कट्ठा कर लिए तो लड्डू बन जाता हाँ जी हाँ जी बहुत बढ़िया गल की तुसी पर समझ नहीं आई मतलब यही है जी के नेकम च देरी नहीं होनी चाहिए हाँ। लै देरी का दी असी तो पूरी तैयारी करी बैठे हैं हाँ जी हाँ जी वही तो उस्ताद नालों भी काले नहीं हाँ जी की क्या है तुसी असी तो सलाह करने लगे हुए सी क्यों करो नहीं करके आए सी सलाह तो जी करें करके आए जी कुड़ी नू बुलाओ ते शगन पुआओ ना जी ना असी कुड़ी नू बुलांदे चंगे लगदे कुड़ी नू तो तुसी बुलाओ भाभी जी हाँ भाभी जी आजो भाभी जी तो हाँ बैठी है दसो की मंगाना तुसी मंगवाना नहीं जी तुसी अपनी बेटी नू बुलाओ ते शगन पुआओ बेटी ओए दिमाग टकाने है थोड़ा बदतमीज किसे था दे चलो पहचान तो नहीं मेरे हाथों कत्ल हो जाएगा तेज जिंदगी का मेरा पहला कत्ल होएगा हाँ दीदी रिश्ता तो होया नहीं मैं लड्डू खा ला तू मैं तो चपेड़ा ना खा ली खा ला चपेड़ा पहला संकेत एक हफ्ते के अंदर अंदर तेरी तीली को रिश्ता होगा सैड सॉन्ग गाने ने जी ते आ दारू दी बोतल पैग लाओ ते गाने सुनो ओ मैं समझया नहीं समझ आ जानगे पंजाबी विच ने ओए मूर्खो मैं तुहाडी गल नहीं समझया उस्ताद जी ना हो गई कुड़ी दा बाप कहंदा भज्जो नहीं मेरे हाथों कत्ल हो जोंगे दिमाग दे कबाड़ खोल के मेरी एक गल सुन लो आज तो बाद उस घर च शगना दियां लड़ियां नहीं लगनियां चाहिदियां जे उस घर च कोई सेहरा बन के टुकू ता सिर्फ स्वीटी उस्ताद जी जे कोई होर बाजे बजाओ असी ओदी पीप नहीं बजा दांगे की गल आज तुम्बी दी तार ढिली लगदी है ढिली तार तो जमा ही टुटू टुटू कर दिया पता है मेनू फतेह दी याद आउंदी है ना चल तू दिल हौला ना कर परमात्मा अपनी भी एक दिन जरूर सुनूंगा मैं तो गरीबी करके गवैया नहीं बन सकिया पर मैं पुत दे चा नहीं मरन देने देख ਜਿਵੇਂ ਔਖੇ ਸੌਖੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਫਤਿਹ ਨੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਭੇਜਤਾ ਉਹ ਕਾਮਯਾਬ ਵੀ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਸੱਚ ਪੁੱਛੇ ਤਾਂ ਸੁਰਤ ਪੁੱਤ ਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਚੰਦਰਾ ਰੋਗ ਨਾ ਲਵਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜੀ ਹੈ ਲੈ ਕਰ ਲੈ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀ ਸੋਚਦਾ ਲੈ ਕਰ ਲੈ ਹੂੰ ਲੈ ਫੜ ਕਰ ਲੈ ਆਉਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬਾਪੂ ਪੈਰੀ ਪੈਣਾ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੇਰਾ ਠੀਕ ਆ ਬਾਪੂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪੁੱਤ ਬਸ ਬਾਪੂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਜੌਬ ਤੋਂ ਘਰੇ ਆਇਆ ਸੀ ਪੁੱਤ ਜੌਬ ਬਾਰੇ ਤੂੰ ਹੀ ਜਾਣੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਰੀਲ ਬਾਰੇ ਦੱਸ ਕੋਈ ਨਾ ਬਾਪੂ ਰੀਲ ਵੀ ਆ ਜੂਗੀ ਆਹ ਗੱਲ ਸੁਣਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ ਮੇਰੇ ਕੰਨ ਪੱਕ ਗਏ ਫਤਿਹ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸ਼ਰੀਕ ਜਦੋਂ ਮਾਮੂਲੀ ਜੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਦਿਲ ਤੇ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਸ਼ਿਰਾ ਕੋਈ ਨਾ ਬਾਪੂ ਆਪਾਂ ਛੇਤੀ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਲਾਕਾਰ ਬਣ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ ਪਰ ਮੇਰੀ ਆਖਰੀ ਤੇ ਪਹਿਲੀ ਤਮੰਨਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਲਾਕਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਛੱਡਣਾ ਪੁੱਤ ਕੋਈ ਨਾ ਬਾਪੂ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਆਹ
दिल दियां ढोण वालियां गल्लां ना कर। चंगा फतेह। चंगा बापू। ख्याल रखी। फतेह। हां जी भाई। की गल, दिल क्यों सुट लिया? भाई जी, दिल तां बापू सुटी बैठा। ओए घबरा ना, हो जू कोई हल। ले आ गई दिल लाउण वाली। ओ चकला भाई फोन। चकला। हां मीत। सोना मुकड़ा जूं रूही रे, एक सोनी तू जग तू ते दूजी भी तू ही रे, नी एक सोनी तू जग तो ते दूजी भी तू ही रे। मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना। असी बिंदीदारों भुखियां, बिंदीदारों भुखियां सब खाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना। तेनू पाके दिन ने फिर गए, अंबरां चो फुल ने किर गए, बुलियां विच गीत ने छिड़ गए, तेनू पाके दिन ने फिर गए, अंबरां चो फुल ने किर गए, बुलियां विच गीत ने छिड़ गए, गाके वे सजना तेनू गाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना, मेरी किस्मत बदल गई तेनू पाके वे सजना। ए ने जय सुच्चा सिंह स्टॉपर जी। सस्रीकाल। सस्रीकाल। ए अपने क्लर्क मैडम संदीप जी। सस्रीकाल सर। सस्रीकाल। ए ने प्रेम सिंह पादो जी। खंबे तो डिगण करके इना दी लत टुट गई सी। बतौर लाइनमैन आज भी ये महकमे की सेवा निभाते आ रहे हैं सर। सर कैम कैम साहब भी आ गए। गंजा एक तो आ गया। सर ए ने अपने दफ्तर दी आन बान ते शान सीनियर सुपरडेंट कैम सिंह जी। गुरु जी बचाओ बचाओ गुरु जी। संकेत नंबर दो, किसे भी गंजे बंदे दे मत्थे नहीं लगते। ओ गुरु जी कुछ करो इस गंजे दा। हां जी सर। ए कौन है गंजा जा मेरी छान दा दुश्मन? सर नमेसियो साहब ने। हां जी जाना पड़ेगा इधर कोल। हां जी सर। हेलो मिस्टर कैम सिंह। ओ हाथ तो मिला लो। एनु कहते मैं अफसर ते जनानी अगे बोलता नहीं हुंदा। सर कैम साहब कहते मैं अफसर ते जनानी मुरे नहीं बोलता। कैम सिंह जी बोलन तो मैं ला लूंगा। आओ सर
ਆਪਾਂ ਚਾਹ ਪੀਨੇ ਆ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਆ ਜਾਓ। ਸਰ ਕੰਜੇ ਅਸੀਂ ਸਭ ਗਏ। ਹਾਂ ਚੱਲ ਮਰ ਪਰ ਆਗੇ ਜੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਖੁਫੀਆ ਰਿਪੋਰਟ ਸੁਣ ਲਓ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਲੇ ਨੇ 10,000 ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਅਤੇ ਮੈਡਮ ਜੀ ਨੇ ਨਾ 40,000 ਦੇ 40,000 ਦੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕੀਤੀ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹ ਸੈੱਟ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਆਇਆ। ਆ ਗਏ ਜੀ ਤੁਸੀਂ। ਅਸੀਂ ਦੋਵੇਂ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨਾ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਆਹ ਵੇਖੋ ਕਿੱਡਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ। ਆਹ ਰਿੰਗ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਲਿਆਂਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਜੀਜੂ ਮੈਂ ਦੋ ਪੈਂਟਾਂ, ਦੋ ਸ਼ਰਟਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਬੈਲਟ। ਜੀਜੂ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਜਮਾਂ ਹੀ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਨ ਦਾ। ਦੀਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਲੈ ਲੈ 5-10,000 ਰੁਪਏ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਵੀ ਕੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇਰੇ ਵਿਆਹ 'ਤੇ ਕੰਮ ਆ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਫਿਕਰ ਕਿਉਂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹਾਂ ਆਹ ਹੈਂਕੀ ਅਤੇ ਆਹ ਸੌਕਸ। ਮਿੱਠੂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜੀਜਾ ਜੀ ਗੁੱਸਾ ਕਰ ਗਏ। ਦੀਦੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਬਸ 4-5,000 ਦੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ। ਚੱਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਆਪਾਂ 4-5,000 ਦੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਹੋਰ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁੱਸੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ। ਸਰਦਾਰ ਜੀ ਲਓ ਚਾਹ ਪੀਓ ਜੀ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਵੀਰ ਜੀ, ਬੀਬੀ ਜੀ, ਆ ਵੇਖੋ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਆ ਵੇਖੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਜੀਜੂ ਪਾਪਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੋ ਪਲੀਜ਼। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਪਾਪਾ। ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਚਲੋ। ਡੋਨਟ ਵਰੀ, ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜਾਓ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੁਕ ਸਕਦੀ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਰੁਕਣਾ। ਗੋ ਫਾਸਟ। ਹੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਕਿੱਦਾਂ ਠੀਕ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਸਰ ਨੋਰਮਲ ਹੈ ਸਭ। ਨਾ ਨਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੀਤ ਕਿਵੇਂ ਨੇ ਅੰਕਲ ਹੁਣ? ਮਾਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਬਾਰੇ। ਫਤਿਹ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਆਂਟੀ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਬੇਟਾ। ਸਿਸਟਰ ਇਹ ਤਾਂ ਉਹੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ, ਪੱਟਿਆ ਪਹਾੜ ਨਿਕਲੀ ਪਦੇਸ਼ੀ ਗੈਸ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਨੋਰਮਲ ਹੈ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਤੇ ਸਰ ਇਹ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਜਾ ਕੇ ਮੈਂ ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ। ਹਾਂਜੀ ਦੌੜ ਕੇ ਜਾਓ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਜਾਓ, ਨਾਲ ਰਜ਼ਾਈਨ ਵੀ ਦੇ ਜਾਓ ਆਪਣਾ। ਨਾ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁੰਡਾ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਜ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਬਈ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਤੇ ਅਕਲ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਮੇਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਪਰ ਸਰ ਡਾਕਟਰ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਤਾਂ ਬਣਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਸੱਚ ਸੱਚ ਦੱਸ ਦੇਣਾ। ਫਰਜ਼ ਤਾਂ ਜੋਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ? ਸਰ ਇਹ ਕੀ ਚੱਕਰ ਹੋਇਆ? ਬੀਬਾ ਜੀ ਇਹ ਉਮਰ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪੈਣ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪਾਉਣ ਦੀ ਹੈ। ਬਾਹਰ ਜਾਓ, ਮਰੀਜ਼ ਦੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਪਾਓ ਤੇ ਪੈਸੇ ਕਮਾਓ। ਠੀਕ ਹੈ। ਐਕਸਕਿਊਜ਼ ਮੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਅੰਦਰ ਬੁਲਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ। ਤੈਨੂੰ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਦੀ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੂੰ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਸਕੂਟਰ ਦੇ ਕੇ ਭੇਜ, ਪੈਂਚਰ ਲਵਾ ਕੇ ਲਿਆਵੇ, ਪਰਸੋਂ ਦਾ ਪੈਂਚਰ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਹਾਂਜੀ ਆ ਗਏ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿੱਦਾਂ ਨੇ ਅੰਕਲ ਹੁਣ? ਬਸ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਾਕਾ, ਉਨਾ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ। ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਹਾਂ, ਰੱਬ ਤਾਂ ਹੈ ਨੀਗਾ। ਐਕਚੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅੰਕਲ ਨੂੰ ਨਾ ਆਖਰੀ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਯਾਰ, ਜਦੋਂ ਮਾੜਾ ਮਾੜਾ ਧੂੰਆਂ ਮਾਰਦਾ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਸਿਹਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ? ਖਰਾਬ ਵਰਗੀ ਖਰਾਬ, ਇਹਦੇ ਤਾਂ ਪਲੰਜਰ ਹਿੱਲੇ ਪਏ ਨੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇੰਜਣ ਸੀਜ਼ ਹੋਇਆ ਪਿਆ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਨੂੰ ਜਲਦੀ ਠੀਕ ਕਰ ਦਿਓ ਪਲੀਜ਼, ਪਲੀਜ਼ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ। ਬੱਚੇ ਜੇ ਪਲੀਜ਼ ਨਾਲ ਮਰੀਜ਼ ਠੀਕ ਹੋਣ ਨਾ, ਫਿਰ ਟੈਸਟਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਿਕੁਐਸਟਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੋ ਜਾਣ। ਪਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਇਹ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਸੀਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਦੇ ਬੁਖਾਰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰੀ ਜ਼ੁਕਾਮ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਇਆ। ਜ਼ੁਕਾਮ? ਜੀ ਹੁਣ ਪਹੁੰਚਿਆ ਆਪਾਂ ਬਿਮਾਰੀ 'ਤੇ, ਜ਼ੁਕਾਮ ਅਤੇ ਕੈਂਸਰ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੀ ਮੇਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਜ਼ੁਕਾਮ ਅਤੇ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਜ਼ੁਕਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਜਿਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਕੈਂਸਰ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਡੈੱਡ ਹੋ ਕੇ ਮਰ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਘਬਰਾਓ ਨਾ, ਘਬਰਾਓ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ 1,00,000 ਰੁਪਏ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਦਿਓ। ਬਸ ਐਂ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਮਰੀਜ਼ ਤਾਂ ਐਡਮਿਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਆਹ ਡਾਕਟਰ ਆਰ ਪਾਰ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਆ? ਆਹ ਤੁਹਾਡੇ ਜੋ ਕੋਈ ਮੁਗਲੈਲ ਬਲੱਡ ਦੇ ਸਕਦੇ? ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਵੇਰ ਦੀ ਵੀਕਨੈਸ ਜੀ ਫੀਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਚੱਲ ਬੇਟਾ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰਾ ਪੈਸੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰੀਏ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਖੂਨ ਲੈ ਲਓ ਜੀ। ਕਾਕਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਖੂਨ ਨਹੀਂ ਬੁਲਬਲੇ ਨਿਕਲਣਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਟੂਬ 'ਚੋਂ ਨਿਕਲਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਚਲੋ ਨਿਕਲੋ। ਪਾ
पार्टी डरी हुई है, फायदा ले लो। लख रुपये इन्होंने आज जमा करा देने का, दो तीन लख का होर मीटर कमा देने। आज लगता ठीक है। ਮੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਚੁੱਕ ਲਿਆ ਇੱਥੇ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਹੈ, ਇਹ ਉਹੀ ਮੇਰਾ ਮੀਟਰ ਘੁਮਾਉਣ ਨੂੰ ਫਿਰਦੇ ਆ। ਓ ਹੈਲੋ, ਇੱਥੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ? ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਕਦੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਰ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੰਮ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਪਾਈਪ ਨੂੰ ਜੱਫਾ ਪਾਈ ਕਿਉਂ ਖੜਾ? ਹਿੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੇਖੀ ਤਾਂ ਹਿੱਲ ਰਿਹਾ। ਹਿੱਲ ਰਿਹਾ? हिल रहे है? हाँ। पढ़ के खड़ा रहे, कितने अस्पताल न डिग पते। सरदार जी, जीजा जी, सरदार जी, जीजा जी कितने ने? डॉक्टर, सरदार जी, डॉक्टर, डॉक्टर, सरदार जी, जीजा जी पता नहीं कितने चले गए। सरदार जी, दीदी, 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 की होया? अप्पा लुट्टे गए, दीदी, अप्पा पट्टे गए, जीजू नहीं रहे। हाय वे, मैं मर गई वे। ओ दीदी, होता नहीं, ओ बढ़ते नहीं रहे। दूर फिटे मुंह तेरा, तू ना करे सीधी गल कर लवी, फिर लब्बो उन्होंने जाके, मैं ही देखती हूँ। एक कप चाय बनाई मेरे। बना देना जी, हुणे बना देना। मीठा कट रखियो। ठीक है जी, ठीक है। आ ले, चार कप चाय दे बना दे। हुणे लो जी। ਹੋਰ ਜੀ, ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਠੀਕ ਨੇ? ਵੇ ਕਾਹਦੇ ਠੀਕ ਨੇ, ਆ ਨੱਤੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਟੇਸਟ ਜੇ ਕਰਨੇ ਆ, 10 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਆ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਗੇੜੇ ਮਾਰਦਿਆਂ, ਕੋਈ ਫਰਕ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਰੱਬ 'ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਰੱਖੋ, ਜ਼ਰੂਰ ਠੀਕ ਹੋਣਗੇ ਉਹ। ਵੇ ਭਰੋਸਾ ਕਾਹਦਾ ਰੱਬ 'ਤੇ ਆ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਡਾਕਟਰਾਂ 'ਤੇ ਹੀ ਭਰੋਸਾ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਕਦੋਂ ਠੀਕ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਉਹ ਕਰਨੀ ਤਾਂ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ, ਜੇ ਮੇਰੀ ਮੰਨੇ ਨਾ ਤਾਂ ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੇ ਆ ਲਾਚੀਆਂ ਵਾਲੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਿਖਾ, ਸੌ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਦਾ ਲਾਚੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ। ਵੇ ਤੇਰਾ ਲਾਚੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਉਹਦਾ ਪਿੱਤਾ ਠੀਕ ਕਰ ਦੂਗਾ? ਲਾਹੌਰ ਕਿਆ, ਆਪਣਾ ਗੁਰਮੀਤ ਨੇ ਗੁਰਮੀਤ ਦੇ ਪਾਪੇ ਨੂੰ ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਤਾਂ ਦੇ ਇਹਦੇ ਗੋਡੇ ਸੈੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਨਵੇਂ ਪਾਉਣੇ ਪੈਣੇ ਆ ਜੇ ਹੋਣੇ ਆ ਤਾਂ। ਉਹਨੂੰ ਰੇੜੀ 'ਤੇ ਪਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਗਿਆ ਪੱਠਿਆਂ ਵਾਲੀ 'ਤੇ, ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਨੂੰ ਬਾਬੇ ਨੇ ਚਾਰ ਕੁ ਲਾਚੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਕੰਨ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਫੂਕ ਮਾਰੀ। ਗੁਰਮੀਤ ਦਾ ਪਾਪਾ ਤਾਂ ਥਾਪੀ ਮਾਰ ਕੇ ਖੜੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਬਈ, ਉੱਥੋਂ ਨੱਚਦਾ ਆਇਆ ਨੱਚਦਾ ਉਹ। ਅੱਛਾ, ਫੇ ਐਂ ਕਰੀ, ਚਾਚੇ ਨੂੰ ਆਪਦੇ ਨੂੰ ਤੂੰ ਹੀ ਲੈ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਕਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਮੰਨਣੀ ਆ। ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਚਾਚੇ ਨਾਲ ਗੱਲ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਲੈਚੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਕੁਛ ਲੈਂਦਾ ਵੀ ਹੈ? ਬਾਬਾ ਲੈਂਦਾ ਨੀ, ਦਿੰਦਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਲਾਚੀਆਂ ਦਾ। ਅਸਥਾਨ ਕਿੱਥੇ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ? ਬਸੀ ਪਠਾਣਾ ਨੀ? ਹਾਂ, ਬਸੀ ਪਠਾਣਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮਜਾਤ, ਮਜਾਤ ਲੰਘਦੇ ਬੋਰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਦੀ ਮੁੜ ਜਾਣਾ, ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਝੰਡੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ, ਝੰਡੀਆਂ ਤੇ ਝੰਡੀਆਂ, ਉੱਥੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਿਓ, ਟਿੱਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਾਬਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਬਾਬਾ ਲਾਚੀਆਂ ਵਾਲਾ, ਬਾਬਾ ਲਾਚੀਆਂ ਵਾਲਾ। ਸਭ ਕਿਸਮਤ ਦੇ ਖੇਡ ਨੇ ਭਗਤਣੀਏ, ਘਬਰਾਉਣ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨੀ, ਮੁੰਡਾ ਤੇਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋ, ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਡੇਰੇ ਕੋਈ ਥੋੜ ਨੀ। ਲੈਚੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜੈ ਹੋ, ਖੁਸ਼ ਰਹੋ ਬੱਚਾ, ਲੈਚੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜੈ ਹੋ, ਲੈਚੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜੈ ਹੋ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਪੱਕਾ, ਜੈ ਹੋ ਬਾਬਿਆਂ ਦੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦਾ ਹੈ, ਆ ਚੁੱਕੋ 10 ਲੱਖ ਦਾ ਬੜਾ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਬੱਚਾ, ਤੇਰੇ ਤੇ ਤਾਂ ਗ੍ਰਹਿ ਹੀ ਬੜੇ ਭਾਰੀ ਨੇ, ਤੂੰ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮ 'ਚ ਕਾਲੀ ਬਿੱਲੀ ਮਾਰੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਬਿੱਲੀ ਪਿਛਲੇ ਜਨਮ ਮਾਰੀ ਹੈ, ਭੁਗਤਣਾ ਇਸ ਜਨਮ 'ਚ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪਾਪ ਪੁੰਨ ਕਰਮ ਕਾਂਡ ਇਹ ਸਭ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੇ ਖੇਡ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਇਲਾਜ ਤਾਂ ਵੱਟ ਤੇ ਪਿਆ ਹੈ, ਰਾਹੂ ਤੇ ਕੇਤੂ ਦੇ ਆਪਸ 'ਚ ਚੰਗੇ ਮੇਲ ਨੇ। ਪਰ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਉਸ ਬਿੱਲੀ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਫਿਰ? ਉਹ ਬਿੱਲੀ ਨੂੰ ਛੱਡ ਤੇ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਕਰ। ਦੇਖ ਬੱਚਾ, ਅੱਜ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਹੈ, ਰਾਹੂ ਕੇਤੂ ਦੇ ਘਰੇ ਬੈਠਾ ਤੇ ਕੇਤੂ ਘਰੋਂ ਫਰਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਤਾਂ ਗ੍ਰਹਿ ਹੀ ਬਾਹਰ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਭਗਤਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਹੀ ਰਹਿਣ ਦੋ, ਮੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਾਲਾ ਗ੍ਰਹਿ ਬੈਠਾ ਹੈ। ਨਾ ਬੱਚਾ ਨਾ, ਗ੍ਰਹਿਆਂ ਨੂੰ ਗਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢਣੀ। ਬਾਬਾ ਜੀ, ਗ੍ਰਹਿ ਨੂੰ ਗਾਲ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਾਲੇ ਸਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅੱਛਾ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਇਹ ਗ੍ਰਹਿਆਂ ਨੂੰ ਘਰੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਬੱਚਾ, ਗ੍ਰਹਿਆਂ ਬਿਨਾਂ ਬੰਦਾ ਕੱਖ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਚਲੋ ਫਿਰ ਬੁਲਾ ਲਓ,
जिथे एक ग्रह तुरिया फिर उथे वह भी तुरे फिर बेचारे दिने दिसन गे तारे ते जिंदगी च आऊ स्वाद अखां बंद कर ले भगता बाबे देन लगे ने प्रसाद जय हो लैची आले बाबे दी जय हो लैची आले बाबे दी बाबा जी आखी दे दित तेरे नाल दिल जे हलाउण नू फिरे नी पा दो दिल दियां कुंडियां फसाउण नू फिरे पा दो हां रोज रोज देख के हौके जा भरी जाना गल करते कम नबेड़ एदे नाल तां मैं गल नबेड़ लूं पर जे गल बिगड़ गई साहब नाल कौन नबेड़ू ओदी फिक्र ना कर तू तार च कॉपर ते महकमे च स्टॉपर कदों कम आऊ अज तक तां आया नहीं ज्या गल आ तू चल मैं सांभलूं आपे पक्की गल है जमा पक्की देखी कितने धोखा ना दे जी तेरे नाल कुंडियां फसाउण नू फिरे नी रेंदे दे रे सेल्फी दा बना के पट कुड़े सानू दिल चों करता है आट कुड़े पा दो जी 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 ना करया करो मेरा ना जी जा लगनू हट जांदे एक कप चा लिया दो जी दुध च पत्ती पवा दा हां नॉटी मैं हुणी आया मक वे गई अदी जनिया हुंदी है बोतल बोतल ता मिलखे मांग भज्जी आउंदी है पीण दा जज्बा चाहिदा पावा बिरे दे बिना तो मेरी जिंदगी च हनेरा हो जांदा नेरा नहीं होण दंदा बिजली महकमे चा मैं परसनल ट्रांसफार्मर लवा दूं वेड़े दे विच वीरे तू भी पानी नहीं पाउंदा 70% तो पहले ही पानी बॉडी च हुंदा होर किन्ना क पाउणा खिच वीरे एक गल दा बुरा ना मनाई मैं बिजली वालियां तो बहुत दुखी हाँ मेरे तो सुपने च भी प्लास चक्की फिरदे आ मेरा साहब भी बिजली महकमे च लग्या ना अफसर आहो बड्डा फिर मेरी प्रमोशन नहीं करा दे यार ला प्रमोशन कितों कर दूगा ओदा मैनू घर वाली नहीं देखा देंदा माड़ी गल है वैसे घर वाली रहिंदी कित्थे वीरे तू गलत घर विच वड़ रहे हैं असल विच मैनू व्याह वास्ते नहीं देखा देंदा अच्छा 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 पा दो आप ही पा दो नहीं नहीं मेरा नाम है प्रेम सिंह पा दो ए के हो जाना पा दो असल च ना जद मैं चार मित्रां च पीण बैठदा मैं बस इको गल कहना एक पैग होर पा दो एक पैग होर पा दो एक पैग होर फिर अखीर विच जद मैं टली हो जाना फिर मूहो इको गल निकलदी आके केड़ी बिना टली हो गया हुण किते मैनू भी पा दो सेम यार ब्रदर आ मुर्गा भाई सही यार और जिंदा खाएंगा वेल ट्राई सिटी के टॉप 100 रेडियो स्टेशन 92.7 बिग एफएम पर आप सुन रहे हैं आरजे मेघा को शो चल रहा है बिग मॉर्निंग बीट्स और आप सबको पता है मेरी टाइमिंग 7 से 11 बजे की है सो सुबह 6:30 बजे मैं घर से निकल आती हूँ एंड 11 बजे जो मेरी भूख हड़ताल होती है वो खत्म हो जाती है पर टाइम हो गया यू नो हमारे फतेह के आने का पर पता नहीं कहाँ पे वो बैठा हुआ है सो आई होप वो जल्दी से पहुंच जाए मेरा तो फिलहाल जाने का टाइम हो चुका है एंड आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा गाना छोड़कर जा रही हूँ कभी ऐसे नहीं जाऊंगी और कल सुबह 7 से 11 मुलाकात होगी यार हाय ओ यार थोड़ा लेट हो गया इट्स ओके बाय हाय गाइस हेलो आदाब नमस्ते सत श्री अकाल तुसीं सुन रहे हो 92.7 बिग एफएम आरजे फतेह दे नाल ए रेडियो क्यों नहीं चल रहा मेरा फेवरेट शो आने वाला सी कल तां चलदा सी मैं कल दी नहीं हुंदी गल कर रही हां मैं अज ही ठीक करवा दिंदा रहन दो तुसीं मैं अपने फोन च सुन लैनी हां एक बार दी गल है गरीब परिवार दा लड़का पिंडों शहर आके नौकरी दी भाल विच रह रहा सी एक दिन खुशी दी गल ए होई कि उसनूं दूजे शहर तों इंटरव्यू दी कॉल आई नाल दी नाल ओह निराश भी हो गया क्योंकि उस कोल शहर जाण लई पैसे नहीं सन खैर वो अगले दिन उठा तो वधिया जोड़ी कपड़े जो भी उस कोल सन पा के घरों निकलिया तो तुरदा सोचता जाए कि शायद उसनों कोई रस्ते विच मिल जाए जो उसकी मदद कर सके वह रस्ते विच बैठे मंदिर अगे एक भिखारी बाबे नूं वेख के रुक जाता है जिसका बाटा पैसों नाल भरिया पिया हुंदा है अजे कुछ सोच ही रहा हुंदा है कि भिखारी बाबा कहिंदा है
कि काका तू परेशान लगदा, कि मैं तेरी कोई मदद कर सकदा। ते अगों हस के कहंदा है कि बाबा तू तो आप मांग के कमा रहा है, तू मेरी की मदद करेगा। भिखारी उस नूं जवाब दिंदा है कि जो भी मैनूं पैसे दे के जांदा है मेरे ते तरस करके नहीं, अपना पुन कमाउन नूं दे के जांदा है। ते उहनां चों कुछ पैसे वह अपनी दवाई दे खर्च दिंदा है, ते कुछ पैसे दो वक्त दी रोटी लई, ते बाकी बचदे होए पैसे मैं शाम नूं मंदिर दी गोलक विच पा दिंदा। बाबा उस नूं पुछदा है कि काका दस मैं तेरी की मदद कर सकदा। ते मुंडा अगों सारी कहानी उसनू दसदा है कि मैनू घट्टो घट 500 रुपए की लोड़ है। बाबा उसकी यह गल सुन के अपने बाटे चो 500 रुपया कढ के दिंदा है, ते कहिंदा जा काका तू इंटरव्यू दे के आ। तां उसकी इंटरव्यू दे विच सिलेक्शन हो जाती है। वह बड़ा खुश हुंदा, ते वह बस में बैठा यह सोचता आ रहा कि मैं सब तो पहला उस बाबे कोले जाऊँगा तो उसका धन्यवाद करूँगा, क्योंकि जेकर वह पैसे ना दिंदा तो मैनू यह नौकरी ना मिलती। सो दोस्तों कदे भी घबराउणा नहीं, हमेशा मेहनत करते रहो, क्योंकि डुबद्यां नू तिणक्यां दे भी सहारे हो जाते हैं। हेलो उस्ताद, रिकवरी दे पैसे की करना है इन्हां दा? गरीब आशका च बंड दे, मेरा मोह माया च नहीं रहा, मेरा मोह ते तुहाडी भाभी च। आजा। हाँ जी भाई जी, आवाज़ ते पर्सनैलिटी तां वधिया तुहाडे मुंडे दी। सानू पता जी तुसीं नवें टैलेंट नूं काफ़ी सपोर्ट करदे हो, ते असीं चाहुंदे सी कि तुहाडी कंपनी वल्लों सानू कोई सपोर्ट मिल जांदी जी। इहदा आडियो वीडियो तुसीं अपने वल्लों बना लो, रिलीजिंग ते एडवरटाइजमेंट दा खर्चा आपां कर लांगे। ठीक है जी, जे गाना वधिया चल गया ते अगली बारी सारा खर्चा आपां कर दांगे। ठीक है, वह तो असीं एक वधिया बजट दा कर लैंदे आ, सानू प्रमोशन दब के बस कर दिओ तुसीं। हाँ बिल्कुल ठीक है, थैंक यू सो मच। नाले एक गल होर, फतेह नूं ना दस्सिओ कि ये सारा खर्चा मैं कर रहा हूँ। बेफिक्र रहो। चलो थैंक यू सो मच भाई जी। ओके ओके। हेलो हेलो फतेह, मैं अनंता फिल्म तो बंटी वैंस गल कर रहा। हाँ जी बोलो जी। मैं थोड़ी आवाज़ सुनी सी कितने, आप गाना रिकॉर्ड करना चाहते हैं। ये भी कोई पूछने वाली गल है जी? ठीक है ब्रदर, तुम तैयारी खिंच के रखो, मैं थोड़ा रिकॉर्डिंग शूटिंग की डेट दसदा। ठीक है जी। शुक्रिया। पहले पैरों चंद चढ़ जांदा, पिछले पैरों तार, तू चाबे दे फुलके वर्गी दिन ताजा मिट्टियार। तवा ना दे दा, ए ज्यादा गर्म है, चाही देने नु गर्म फुलके। अपना पंजाब होवे, घर दी शराब होवे, वाण वाला मंजा होवे, मेरे हाथ च डंडा होवे। तेनू 20 बारी कह लिया भी गलियां च ना गाया कर, आ दलीपो गोडे जिड्डा लंबा दे के गई है। कंजर लोग गाउन भी नहीं दिंदे, मैं की कहता उनू? ना तू गाउंदा की सी? मैं नहीं गाउंदा सी, कदे मित्रां दी खंग विच खंग बलिए। जे बिल्ले सरपंच नू पता लग गया ना, तेरी खंग ता खंग तेरी सारी खुशकी चक दूगा। बिल्ला सरपंच मेरा की उगाड़ दू, ओनू कह के वोट पाई आ मैं। की कह के? ले ला ओए सरपंची, दोवे रल के पैसा खावांगे। हैं हैं हैं, गल सुन जी, जे बिल्ला सरपंच तेरा इन्ना ही कहना मंदा है, तो अपनी गली पक्की करवा ला, अब बरसातां दे दिनां च गारा ही गारा हो जांदा है। सही गल। हां मैं बिल्ले कोले हुणे जाना, मैं कहना तेरी भाभी ने क्या लखोट, मैं ओनू की कहता? कच्चे सूट दे दाग पै गए, गली तेरी विच गारा नी, गलियां च तू विच गई, तान छतरी सरदारा वे गलियां च मैं विच गई। फिट्टे मुंह इहो जिहा दा कदे चज्जदा ना गाई। हमेशा लड़दी रहनी है, राती ता लड़दी रहनी तू मेरी। ए थोड़ी हुंदा ए, हां तू बन लिया गवैया। हां मैं गा के दिखानी है, सुना। राती ता लड़दा रहना तू मेरे हानिया, किने लड़नी तेरी मां। खबर तौर ते मेरी मां नु कुछ कहा था? मां हुंदे आ मां दुनिया वालिया। हेलो, सत श्री अकाल बापू, पैरी पेना। हाँ पता बापू, कंपनी वाले मान के गीत रिकॉर्ड कर ली। ओ कंपनी वाले हो गई गल? हां जी हो गई सारी गल। कत्सों? हां अखां तेरियां फीम दियां ने, फीम दियां ने डलियां नी, अज कल ये है फिरन बदलियां, गैरां दे नाल रलियां नी। तेरिया फीम दिया ने, फीम दिया ने डलिया नी, अजकल ये है फिरन बदलिया, गैरां दे नाल रलिया नी।
ਖੁਦ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਖਿਆਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਦੱਸਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਬੋਲ ਕੁੜੇ ਪੁੱਤ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਲੈ ਜੂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੁੜੇ ਦਿਨ ਤੰਗੀਆਂ ਦੇ ਲੰਘ ਲੈਣ ਦੇ ਵੱਜਦੇ ਵੇਖੀ ਢੋਲ ਕੁੜੇ ਯੂਪੀ ਸਰਕਾਰ ਅੱਗੇ ਰੱਖਣੀਆਂ ਫੈਲੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰਾਉਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਤਾਜ ਵੈਲੀ ਓ ਜੇ ਨਾ ਮੰਨੇ ਨਵਾਂ ਬਣਾ ਦੂੰ ਖੁੱਲੀ ਜੀ ਪੈਲੀ ਢੋਲ ਕੁੜੇ ਤਿੰਨ ਤੰਗੀਆਂ ਦੇ ਲੰਘ ਲੈਣ ਦੇ ਵੱਜਦੇ ਦੇਖੀ ਢੋਲ ਕੁੜੇ ਪੁੱਤ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਲੈ ਜੂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੁੜੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੀ ਇੱਕ ਵੇਰ ਸੂਟਾਂ ਸਾਟਾਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਲਾ ਦੂੰ ਦੇਖੀ ਢੇਰਨੀ ਓ ਤੇਰੇ ਮੇਕਅਪ ਦੇ ਲਈ ਦੇਣੀ ਪਿੰਡ ਹੱਟੀ ਮੈਂ ਖੋਲ ਕੁੜੇ ਤਿੰਨ ਤੰਗੀਆਂ ਦੇ ਲੰਘ ਲੈਣ ਦੇ ਵੱਜਦੇ ਦੇਖੀ ਢੋਲ ਕੁੜੇ ਪੁੱਤ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਲੈ ਜੂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੁੜੇ ਜੇ ਪੱਟੇ ਤੇ ਕੇਰਾ ਤੇਰਾ ਕਲਾਕਾਰ ਨੀ ਬੈਸ ਬੈਸ ਨਾਲ ਗਾਣਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਿਆਰ ਨੀ ਦੇਖੀ ਫਿਲਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਦੇ ਯਾਰ ਤੇਰੇ ਨੂੰ ਰੋਲ ਕੁੜੇ ਤਿੰਨ ਤੰਗੀਆਂ ਦੇ ਲੰਘ ਲੈਣ ਦੇ ਵੱਜਦੇ ਦੇਖੀ ਢੋਲ ਕੁੜੇ ਪੁੱਤ ਜੱਟਾਂ ਦਾ ਲੈ ਜੂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਸੋਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੋਲ ਕੁੜੇ ਉਹ ਆ ਜਾਓ ਬਾਈ ਉਹ ਆ ਜਾਓ ਬਾਈ ਜੀ ਉਹ ਖੜ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਆ ਜਾਓ ਵਧੀਆ ਰਹਿ ਗਿਆ ਸ਼ੂਟ ਅੱਜ ਹੈ ਨਾ ਸੋਹਣਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਹੀ ਸੀ ਨਾ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਵਿਹਲੇ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਯਾਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਵੀਰੇ ਆਪਾਂ ਵਿਹਲੇ ਹੀ ਹਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਡੀ ਕੱਢੋ ਗੇੜੀ ਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਗੱਡੀ ਬਾਈ ਹਾਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਵਿਹਲੇ ਹੀ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਯਾਰ ਗੱਡੀ ਵੇਚ ਕੇ ਤਾਂ ਗਾਣਾ ਕੀਤਾ ਤੇਰਾ ਆਪਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਪਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਪਚਦੀ ਬਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਗੱਡੀ ਵੇਚਤੀ ਉਹ ਯਾਰ ਫਤਿਹ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਨਾਲੋਂ ਨਾ ਤੇਰੇ ਸੁਪਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੇ ਨੇ ਪਰ ਬਾਈ ਜੀ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਯਾਰ ਫਤਿਹ ਤੇਰੇ ਤੋਂ 100 ਗੱਡੀਆਂ ਕੁਰਬਾਨ ਨੇ ਯਾਰ ਹੈ ਤੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਯਾਰ ਅੱਜ ਗੇੜੀ ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਐਂ ਲਾਈਏ ਹਾਂਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਚਲੋ ਹਾਂ ਜੀ ਆਓ ਫਿਰ ਕਰਾਂ ਜਸ਼ਨ ਮਨਾਉਣੇ ਆ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਆਹ ਹਾਂ ਇੰਨੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮੈਂ ਜਿਹਦੀ ਹੱਟੀ ਫੱਟੀ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨਿਭਾਉਣੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਪਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਪਾਪਾ ਬੈਠੋ ਇੱਥੇ ਬੈਠੋ ਪਲੀਜ਼ ਪੁੱਤ ਆਪਣਾ ਤੇ ਆਪਣੀ ਮੰਮਾ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੀ ਪਾਪਾ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਜਿਹਾ ਮੁੰਡਾ ਦੇਖ ਕੇ ਆਪਣਾ ਵਿਆਹ ਕਰਾ ਲਈ ਵੈਸੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਦੋਂ ਸਾਰਾ ਦੀ ਜੋਸ਼ ਟੁੱਟ ਜੇ ਪਾਪਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁਣ ਬਹੁਤਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਾਪਾ ਆਖਿਰ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰੀ ਸੌਂ ਸੱਚ ਸੱਚ ਦੱਸੋ ਕੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਧੀਏ ਕੁਛ ਕੁ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਪੁਰਸ਼ੋਤਮ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋਲ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਤੇਰੀ ਮੌਤ ਬਹੁਤ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆ ਗਈ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਓ ਤੇ ਸ਼ਗਨ ਪਵਾਓ ਹੈਲੋ ਮਿਸਟਰ ਕੈਨ ਸਿੰਘ
नहीं बचना चाहिए, मेरा और कोई भरोसा नहीं। मैनू तो बहुत घबराहट हो रही है फतेह। पापा कल दे पता नहीं की अजीब अजीब जिहा गल्लां कर रहे ने। कदे कहिंदे ने मेरे कोल वक्त बहुत घट है, ते कदे कहिंदे ने मौत बड़ी करीब है। मैनू तो बहुत टेंशन हो रही है। पर इदां किदां हो सकदा यार, वड्डी गल ए आ कि अंकल ने इस गल ते बिलीव किदां कर लिया। ओ ते ना साइंस करके यार, ओ तां कोइंसिडेंट सी। पर फतेह पापा नूं इह गल कौन समझावे। आपां समझावांगे उहनां नूं। देख फतेह, वहम एक बहुत वड्डी मानसिक बीमारी है। मेडिकल भाषा विच इसनूं पैरानॉइड पर्सनैलिटी डिसऑर्डर दे नाम नाल जाणिया जांदा है। दुनिया भर विच लगभग 25% लोग किसी ना किसी वहम दे शिकार ने। ते हैरानी दी गल ए है कि इना वहमां दे प्रभाव हेठ हर साल लगभग 1,20,00,000 लोग सुसाइड करन दी कोशिश करदे ने, ते उहनां विचों 1,00,000 लोग सुसाइड कर भी जांदे ने। वहम दी बीमारी तुहाडे पापा दी कल्लियां दी नहीं, सोसाइटी दे विच इस बीमारी दे लखां ही मरीज ने। सर इसका कोई तो सल्यूशन होएगा? देखो सल्यूशन कई तरह दे ने, पर तुहाडे पापा दे केस विच मैं कहांगा, तुसी ओ कहावत तो सुनी होनी कि जिवें एक लोहे नूं लोहा कटदा है, उवें ही वहम नूं भी वहम कटदा है। तुहाडे पापा नूं इस वहम विचों कढ़न वास्ते उहनां नूं इस तों वड्डे वहम च पाउणा पवेगा, ते सदमा सिद्धांत टैक्नीक भी सानूं यूज करनी पवेगी। सर मतलब मैं कुछ समझी नहीं। पर मैं समझ गया जी। इंगड़िया पड़पोंगड़िया इंगड़ मिकड़ के कड़कीची पोची पौड़िया गड़गिचड़ बिचड़ जूम। इंगड़िया पड़पोंगड़िया इंगड़ मिकड़ के कड़कीची पोची पौड़िया गड़गिचड़ बिचड़ जूम जीम जीम जूम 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 जूम। जय हो बाबा जी। हत्थां दियां लकीरां बदल देंगे, मत्थे दियां तकदीरां बदल देंगे। तकदीरां दा तां पता नहीं, पर बाबे असीं कई बदल चुके हैं। महाराज ए ने मेरे पापा। जय हो। अति सुंदर। पर ये गल तां मेरी घरवाली ने कदे नहीं कही। समस्या की है? समस्या तां बाबा जी बहुत वड्डी है जी। इन्नी कु वड्डी नहीं, एड्डी वड्डी है। अपनी समस्या खुल के दसो। बाबा जी जे सारा कुछ असी दसना है, फिर तुसी की दसोगे? अंकल प्लीज तुसी बेच ना बोलो। मैं कि मैं चुप रहा, मेरी तो समस्या है। देख ले दिए, ए मैनू हुणे नहीं बोलन दे रहा, बाद चक्की बोलन देगा। तू इनू नाल चक्की फिर दी है। पापा प्लीज। पापा जी एक्चुअली पता नहीं मेरे पापा केड़े वहम च पै गए, साडा दा पूरा परिवार बहुत टेंशन च है। बस बालके और दसन दी लोड़ नहीं, महाराज सब जानदे ने। बाबे ऐसी जुगत बनाउणगे सारे ग्रहां नूं चुराहे विच बुलाउणगे। बाबा जी मैनूं ते ग्रहां नूं कित्थे टिकण दोगे कि नहीं। इंगड़ियां पड़पोंगड़ियां इंगण मिकड़ के कड़कीची पोची पौड़ियां गड़गिचड़ बिचड़ मेच। चार मुंहां वाला चिराग लैके विच चार चमचे तेल पाके, चुप चाप हौले हौले चार चुफेरे वेख के चुराहे दे विच ठीक 4 बजे चिराग रख देना। चाचे कुछ ज्यादा नहीं हो गए? तू मेरे को इलाज कराउन आया कि मेरा ऊड़ा एड़ा ठीक करना आया? इलाज कराना है बाबा जी, इलाज कराना है। जो बाबे कहंदे ने ओत करिया, तेरियां पौ 12 हो जानगियां, तेरी सारी समस्या नहीं होनगियां। दरअसल मैं चुटकी भी जाना भूल गया, मेरा मतलब चुटकी च दूर हो जानगियां, चुटकी च। हाँ जी। चंगा बाबा जी मैं चलना, जे जिंदा रहे ना तो चांदनी रात 14 तारीख नूं 4 बजे चिट्टी चादर लैके 4 बंदिया समेत तुहाडे ते चढ़ाण आवांगा। इंगड़िया पड़पोंगड़िया इंगण मिकड़ के कड़कीची पोची पौड़िया गड़गिचड़ बिचड़ मेच झूम झूम झूम।
ਦਾ ਨਾ ਪੜਾ ਹਰ ਬਿਨ ਹੋਰ ਨ ਪੂਜਾ ਮੜੈ ਮਸਾਣ ਨਾ ਜਾਈ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਰਾਚਨਾ ਪਰ ਕਰ ਜਾਵਾ ਤ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨਾਮ ਬੁਝਾਈ ਘਰ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੇ ਮੈਂ ਭਟਕ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਹੁਕਮ ਚ ਰਹਿਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੀ ਮਹਾਰਾਜ ਬਲ ਬਖਸ਼ੀ ਉਹ ਪਲੀਜ਼ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਗੱਲ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਓਹੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਕੰਪਲੇਂਟਾਂ ਸੁਣਾ ਕਿ ਤੇਰੇ ਭਰਾ ਵਾਸਤੇ ਕੁੜੀ ਲੱਭਣ ਜਾਵਾਂ ਦੱਸ ਹਾਂ ਲੈ ਕੱਟ ਤਾ ਕੀ ਹੋਇਆ ਜਨਾਬ ਯਾਰ ਘਰ ਵਾਲੀ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਉਹਦੇ ਭਰਾ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਲੱਭੋ ਸਰ ਆਹ ਮਸਲਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਹੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ ਫਿਰ ਕਰਦੇ ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਚੇ ਖਾਨਦਾਨ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਕੁੜੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਨਿਗਾਹ 'ਚ ਹੈਗੀ ਆ ਸਰ ਬੜੇ ਉੱਚੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਆ ਕੁੜੀ 'ਚ ਕੋਈ ਨੁਕਸ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨੁਕਸ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਰ ਮਾੜੇ ਜਿਹੇ ਦੰਦ ਓਏ ਦੰਦ ਉੱਚਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਖਾਨਦਾਨ ਉੱਚਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਸ ਘਰ ਜੋ ਆਈ ਰੱਖ ਲੈਣਗੇ ਪੱਕਾ ਸਰ ਫਿਰ ਕਰ ਗੱਲ ਪੱਕੀ ਕਰਾਂ ਤੇਰੀ ਤਰੱਕੀ ਹੁਣ ਅਫਸਰਾਂ ਨਾਲ ਹੱਥ ਮਿਲਾਏਗਾ ਹੈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈਲੋ ਆ ਫੁੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਓਏ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦਿਖ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਕਾਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਲਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਵਿਆਹ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ 'ਚ ਵਿਆਹ ਉਹ ਹਲੇ ਤਾਂ ਫੁੱਲ ਹੀ ਲੱਗੇ ਨੇ ਪੈਲੇ 'ਚ ਭੰਗੜੇ ਪੈਣੇ ਨੇ ਤੇ ਬਾਜੇ ਹੀ ਵੱਜਣੇ ਨੇ ਬਾਜੇ ਭੰਗੜੇ ਵਜਾਉਣੇ ਆ ਬੈਂਡ ਵਜਾਉਣੇ ਆ ਪੀਪਣੀਆਂ ਮਿਸਟਰ ਚੱਲ ਚੱਲ ਆ ਜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕੀ ਭਰਿੰਡਾ ਲੜ ਗਈਆਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਸਾਲਿਓ ਕੀ ਕਮਰ ਵਾਲੀ ਪਾਈ ਆ ਗੱਲ ਦੱਸੋ ਉਹ ਭਾਬੀ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਛਤਰੀ ਤੇ ਬਹਿਣ ਲੱਗੀ ਸਾਲਿਓ ਭਾਬੀ ਕਬੂਤਰੀ ਆ ਉਹ ਲੜੀਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਜੀ ਸ਼ਹਿਨਾਈਆਂ ਵੱਜ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਭਾਬੀ ਦਾ ਵਿਆਹ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਜੀ ਭਾਬੀ ਘਬਰਾਓ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਨੀ ਹੋਣੀ ਵਾਲੀ ਲੜੀਆਂ ਤੋੜ ਦਿਆਂਗਾ ਬਰਾਤਾਂ ਮੋੜ ਦਿਆਂਗਾ ਉਸਤਾਦ ਛੇਤੀ ਕਰ ਭਰਜਾਈ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਨਾ ਹੋ ਜੇ ਜੇ ਉਹ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿਆਂਗਾ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਿਹਾ ਨਾ ਵਿਆਹ ਕਿਉਂ ਜੀ ਅੱਜ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਸਵੇਰ ਦੀਆਂ ਝਿੜਕਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਪਈਆਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਤਾਂ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉੱਤੋਂ ਉੱਤੋਂ ਹੀ ਲੜਦੀ ਹਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਇਕੱਲਾ ਪਿਆਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਖਰਚਾ ਵੀ ਕਰਵਾਉਂਦੀ ਹੈ ਛੱਡੋ ਖਰਚੇ ਨੂੰ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮੂੰਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾਵਾਂ ਸਭ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਤੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦੀ ਹੋ ਜਾਏ ਇਹ ਸਵੀਟੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਣਾ ਦੇਖਦੇ ਕੀ ਓਏ ਲੈ ਆਓ ਆਪਣੀ ਭਾਬੀ ਨੂੰ ਭਾਬੀ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਵੀਰੇ ਲੈ ਪਾ ਲਓ ਭੈਣ ਨੂੰ ਸ਼ਕਨ ਸਾਲਾ ਫਿਰ ਟੱਪੜਾ ਖਾ ਗਿਆ ਓ ਵੀਰੇ ਕਿਉਂ ਰੰਗ ਚ ਭੰਗ ਪਾਉਣ ਲੱਗੇ ਹੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਹੋਣ ਲੱਗਿਆ ਓਏ ਉਹ ਭਾਬੀ ਤਾਂ ਖੜੀ ਆ
पर तू आज भी नहीं बदलिया। तू जो बदल गई सी, मैंनू कोर्ट च कोर्ट मैरिज लई सद लिया, आप आई नहीं। की करती? तेरियां इन्ना बदमाशियां करके मेरे घरदियां दी निगाह च तेरी रेपुटेशन जीरो हो गई सी। मैं उन्हां नू बहुत मनाया पर ओ नहीं मन्ने, ते उन्हां दे खिलाफ होके मैं तेरे नाल व्याह नहीं सी करा सकती। मैं तां हुण भी यही दुआ करदी सी कि जे तू मैनू फेर मिलिया तां उवें ना मिली जिवें पहलां सी। पर तू तां उवें दा उवें ही आ, सिर्फ शक्ल बदली आ, आदता नहीं। जे यही गल उदन कोर्ट जाके कह दिंदी मैं सारे बुरे काम छड़ देने सी। बुग्गी, मेरा पहला प्यार तू सी, आखरी भी तू ही आ। प्यार दियां गल्लां मेरे नाल ते व्याह किसे होर नाल, ओ ते गलती च टपला खा गया, माफ कर दे बुग्गी। ए सच आ जी, ए तैनू बहुत प्यार करदा। इन्हें अपनी मुहब्बत दा इजहार एक बारी मेरे शो ते FM ते भी कीता सी। जे तू एक बार कह दे कि मैनू अज भी मुहब्बत करदी है, मैं सारियां बुराइयां छड़ दूं। ए भी कोई कहण दी गल है, बस तू चंगा बन जा, घरदियां नू मैं आप ही मना लूं। छेती मना ला, अपने होण वाले न्याणियां दी पहले पढ़ाई लेट होई जांदी है। बुग्गी, एक गल होर कहनी सी। हाँ कह स्वीटी। आई लव यू बुग्गी। आई लव यू टू जानू। मैनू मेरी मोहब्बत मिल गई, इनू एदी मोहब्बत दे दियो। हो बॉडी लैंग्वेज दस दी आ, होने ने जट कुड़े मुंडे शौकी घूम दे फिर दे करके पूरा कट कुड़े। हाई क्लास जे गबरुआ पिछे ब्यूटी फुल पटोले कुगू खतरे दा, सिखर दुपहरे बोले नी कुगू खतरे दा, सिखर दुपहरे बोले। अख विच अख पाउंदी आ तेरी बेस्ट फ्रेंड कुड़े, ओ रख समझा के बहुतियां ना मैनू करे स्नैपा सेंड कुड़े। मेरे उत्ते लैन मार दी होके ते थोले नी कुगू कुगू खतरे दा, सिखर दुपहरे बोले नी कुगू खतरे दा, सिखर दुपहरे बोले। कुड़िया बारे जान दिया मैं, मरन तेरे ते जट्टा वे, अपने दिल दा तेरे दिल नाल फिरन करन नू वट्टा वे, करन नू वट्टा।
ਬਾਹੂ ਫੂਕਦੀ ਫਿਰਦੀ ਏ ਕਿਉਂ ਹਾਣਦੀ ਏ ਇਨਸਿਕਿਉਰ ਕਿਉਂ ਹੁੰਨੀ ਏ ਨੀ ਬੈਸ ਬੈਸ ਨੂੰ ਜਾਣਦੀ ਏ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਵਿਆਹ ਤੇ ਹੀ ਗਾਉਣਗੀਆਂ ਹੁਣ ਢੋਲੇ ਨੀ ਘੁੱਗੂ ਖਤਰੇ ਦਾ ਸਿਖਰ ਦੁਪਹਿਰੇ ਬੋਲੇ ਨੀ ਘੁੱਗੂ ਖਤਰੇ ਦਾ ਸਿਖਰ ਦੁਪਹਿਰੇ ਬੋਲੇ